ये हैं सर पार्टिसिपेंट्स, इसमें देखना पड़ेगा, देखते हैं। दो सौ इक्यावन अप्रूव कर दिए। निकल गया लग रहा है। सुभाष सिंह गुप्ता है, ठीक है, ठीक है ना? हाँ यही है। एक बार अनम्यूट करके पूछूं? हाँ पूछो, आप पूछिए। हेलो, आप नाम लेके पूछिए। डॉक्टर सुभाषिनी गुप्ता जी हैं? हाँ जी सर, यस सर। ठीक है ठीक, थैंक यू। संजय, और लोग आ रहे हैं? और लोग ज्वाइन कर रहे हैं? अब तो ज्वाइन करते चले जाएंगे, 80 हो गए, 100 हो जाएंगे वो तुम्हारे। अब तो हमने सबको 251 को भेज दिया। ये बताओ कितने लोग अधिकतम ज्वाइन करा रहे हो? इसमें तो 100 ही ज्वाइन कर सकते हैं बस। बस हाँ, तो बस क्या है, 100 का ही बनाए ये तो ज्यादा हो गए ना, ये तो बता रहे हो। तो 251 थे, उसमें से 100 ज्वाइन कर पाएंगे, बाकी फेसबुक पे कर दिया है। फेसबुक पे वो चल रही है स्ट्रीमिंग, डायरेक्ट स्ट्रीमिंग। तारा सर दिखा देना फेसबुक का, मैं भेज रहा हूँ तुम्हारे पास। ठीक ठीक सर, फेसबुक पे भी लाइव हो जाएगी। तो लो तुम्हारे पास पहुंच गई, दिखा दो डॉक्टर साहब को। सब क्यों सो रहे हैं? वो नहीं, वो व्हाट्सएप पे पीपीटी है। हाँ मेरे भी आया था, मुझे लगा फाइल को कैसे करते हैं, खुद की तो फाइल नहीं था। अच्छा, यहाँ कुछ कम है पेज आपके में, पूरे पेज मतलब है ना, तो थोड़ा सा आगे पीछे करना पड़ेगा। कुछ नहीं, लेट अस स्टार्ट। ओवरव्यू ऑफ कोविड 19 वायरोलॉजी। सार्स कोविड 2 इज कोरोना वायरस। कोरोना वायरसेस आर डिवाइडेड इनटू फोर जेनेरा इंक्लूडिंग अल्फा, बीटा, गामा एंड डेल्टा। Alpha and beta co-virus able to infect members, while gamma and delta virus infects bird. Alpha co-virus caused mild respiratory infection in humans. Other two known, beta co-virus and SARS co-virus and MERS co-virus, cause severe and potentially fatal respiratory tract infections. Aerosol surface temperature stability of SARS-CoV-2. Aerosols 3 hours, plastic 72 hours, stainless steel 72 hours, copper 4 hours, cardboard 24 hours, surgical mask material 7 days, 4 degrees, 14 days, 70 degrees Celsius, inactivated after 5 minutes. Half sold bleach, 70% ethanol, no virus detected after 5 minutes. Incubation period for COVID-19 ranges from 1 to 14 days, mean is 5 days. With an incubation period of 27 days has been reported by Hubei Province. A case with an incubation period of 19 days was observed in my study of 5 cases. Outliers reflects second exposure. Now we came to the protocol of emergency and trauma cases with special reference to COVID-19. Screening area should be separate and should have a large signboard in Hindi and English. Area should be enough to inquire emergency patients with social distancing.
सोशल डिस्टेंसिंग इज ऑफ 2 मीटर सुनो तुम 6 फीट बाद में करेंगे ना Now we are showing N95 mask and triple layer mask. If N95 mask is not available, triple layer mask is sufficient. Basically, N95 mask is required to the COVID positive patients and for those who are treating COVID positive patients only. Screening for fever using handgun and infrared thermometer. International travel within 28 days. Contact with COVID-19 positive person or patient is from hotspot area, large migration gathering, event center, participation and or contact with Tablighi Jamaat within a month, all suspected healthcare workers, screening for severe acute respiratory tract infection, fever, cough, breathlessness for less than 10 days, antibody testing for COVID-19 if available. Such format should be tagged to the case sheet of the patient. Agar in symptoms mein se koi bhi ek bhi symptom yes hai, koi bhi present hai agar, to red tag usme laga denge. Fever hai, international travel within 28 days, contact with COVID-19 positive person from hotspot area, large migration gathering or event center, participation and or contact with Tablighi Jamaat within a month, all suspected healthcare workers, screen for sari, antibody testing for COVID-19 if positive. Team at screening area, casualty medical officer, senior or junior resident, staff nurse, ward boy, biomedical waste personnel, volunteer to guide the patient. Training of all medical and paramedical staff is mandatory. All patients at trauma center and emergency at screening area 1, suspected COVID sari patients are sent to triage or isolation ward for nasal and throat swab for COVID-19 RT-PCR. All suspected COVID non-sari patients are also sent to the triage or isolation ward for RT-PCR. If RT-PCR report comes positive or COVID positive, then treat the patient in dedicated OT, cath lab, and isolation ward. If report is negative, that is COVID negative, send to respective departments. Rest of the patients are sent to the screening area 2. Non-suspected patients. Area 2, non-suspected patients. Investigate, keep in the holding area. If patients are stable, then RT-PCR is done. If RT-PCR is negative, send to the main hospital. If RT-PCR is positive, then in the dedicated COVID cath lab or OT in the hospital. Unstable patients requiring immediate treatment, treat as COVID positive in dedicated OT labor room with full precaution. जो कोई भी patient emergency में आ रहे हैं, जिसमें आप कोई भी जांच नहीं करा पा रहे हैं, उनको जो भी patient बिल्कुल unstable हैं, एक emergency treatment की आवश्यकता है, उनको COVID positive मानते हुए उनका ट्रीटमेंट करेंगे इनिशियल और आरटीपीसीआर की जांच करा देंगे. इफ आरटीपीसीआर की जांच पॉजिटिव आती है तो पॉजिटिव केसेस को कोविड हॉस्पिटल में शिफ्ट करेंगे, अगर नेगेटिव आती है तो मेन हॉस्पिटल में अपना शिफ्ट कर देंगे. ऑल द मेडिकल एंड पैरामेडिकल स्टाफ शुड एंश्योर फुल सेफ्टी प्रोटोकॉल
as they must use triple layer surgical mask and keep at least 2 meter distance between suspected patients and other patients. बेटर है कि N95 मास्क यूज करें हेल्थ प्रोफेशनल्स जो सस्पेक्टेड पेशेंट्स को डील कर रहे हैं. ऑल द पेशेंट्स इन दिस एरिया मस्ट वियर अ मास्क. केयर ऑफ हैंड सैनिटाइजेशन मस्ट बी टेकन केयर ऑफ. केयर एंड सैनिटेशन ऑफ एनवायरमेंट्स शुड आल्सो बी टेकन केयर ऑफ. एनी सस्पिशियस पेशेंट विल बी टैग्ड एज रेड एंड अदर्स एज ग्रीन. Fulfilling any one of the points for your screening, जो red tag इनको दिया जाना है. अगर fever है, international travel है, within 28 days, contact है किसी कोई positive person से, from hotspot area है से है कोई, large migration gathering या evac center से है, participation and or contact with tablighi jamaat within a month, suspected healthcare workers हैं, जिनको कोई symptom है किसी तरह का. सेवन अगर स्क्रीनिंग फॉर सारी फीवर कफ ब्रेथलेसनेस फॉर लेस देन की अगर इनमें से कोई प्रॉब्लम है किसी एक को भी कोई भी प्रॉब्लम किसी तरह की एंटीबॉडी टेस्टिंग में अगर कोई पॉजिटिव है ऐसे सभी पेशेंट्स को रेड टैग दे दिया जाएगा. ग्रीन टैग नॉट फुलफिलिंग एनी वन ऑफ द पॉइंट्स फॉर स्क्रीनिंग. ग्रीन टैग पेशेंट्स ट्रीट एज यूजुअल. लेकिन ये पहले था, अब इसमें यही है कि सभी की जांच करानी है जो सस्पेक्टेड नहीं भी है, जिनको कोई सिम्टम नहीं है वो भी पॉजिटिव हो सकते हैं. तो इस वजह से ये ध्यान रखना है कि अगर इमरजेंसी पेशेंट कोई आ रहा है उसको ये सस्पेक्ट करते हुए कि हो सकता है कोविड पॉजिटिव हो, कोविड पॉजिटिव के प्रोटोकॉल फॉलो करते हुए मानते हुए उसको पीपीई किट पहन करके इसको ट्रीटमेंट देना है. आरटीपीसीआर उसका जांच करा देना है. अगर वो पॉजिटिव आता है तो डेडिकेटेड हॉस्पिटल में उसको शिफ्ट कर देना है. अगर नेगेटिव आता है तो उसको मेन हॉस्पिटल में अपने रखना है. इसलिए आपके यहाँ एक होल्डिंग एरिया होना चाहिए, ऐसे पेशेंट्स को अलग रखा जाएगा. रेड टैग पेशेंट्स दी पेशेंट शुड बी शिफ्टेड विद फुल प्रिकॉशंस टू सस्पेक्टेड आइसोलेशन वार्ड और ट्राइज मैनेजमेंट वार्ड. रेड टैग पेशेंट्स विल बी कैप्ट इन दोज वार्ड्स टिल द नेजल थ्रोट सब रिपोर्ट फॉर कोविड 19 कम्स आउट टू बी पॉजिटिव और नेगेटिव. इट विल टेक 12 टू 24 आवर्स. दीज वार्ड्स शुड हैव प्रेफरेबली सेपरेट चैम्बर्स रूम्स विद सेपरेट टॉयलेट्स. इफ सेपरेट रूम्स आर नॉट अवेलेबल पेशेंट्स शुड बी कैप्ट एट लीस्ट 2 मीटर अपार्ट फ्रॉम ईच अदर. रेड टैग पेशेंट्स सस्पेक्टेड आइसोलेशन वार्ड और ट्राइज मैनेजमेंट वार्ड. In this ward, nasal and throat swab of all the patients should be taken in viral transport medium and transported on ice cool chain for COVID-19 by trained healthcare professional with appropriate PPE with gloves, maintaining infection control when collecting the samples and proper disposal of all waste generated. Red tag patients after 12 to 24 hours, if report is negative, treat as non-COVID patients. If report is positive, that is COVID positive, they should be treated in either of the following according to the diagnosis. Medical isolation ward, dedicated COVID positive OT, dedicated COVID positive cath lab. Protocol for medical and paramedical staff at red tag zone. All the medical and paramedical staff should ensure full safety protocol. Full team of treating patients will be on active quarantine and passive quarantine. जो भी treat करेंगे वो active उस time वो उनको active quarantine माना जाएगा. 14 दिन तक active quarantine में काम करेंगे, उसके बाद 14 दिन passive quarantine में रहेंगे. कोई भी member घर पर नहीं जाएगा. All the areas should follow the strict call for safety and sanitation and disinfection. Training of all medical and paramedical staff is mandatory. Protocol for medical and paramedical staff at red tag zone. Safety. Strict protocol of safety for medical and paramedical staff and protocol for sanitation and disinfection is applicable to all places. According to guidelines,
Infection prevention control is a critical and integral part of managing such patients. It starts from the point of entry and standard precautions, including hand hygiene, use of proper PPE kit and N95 masks, and avoiding direct contact with the patients and patients' body fluids and secretion should be practiced. Droplet precautions should also be taken care of. Protocol for medical and paramedical staff at red tag zone safety. Dedicated equipment like stethoscopes, infrared and thermometers and BP instruments should be used. Standard precautions must also include prevention of injury, safe waste management, cleaning and disinfection of equipment. Environmental cleaning is a part of precaution and ensure disinfection procedure consistently and correctly. Biomedical waste management, all PPEs, face masks and gloves worn during sampling to be incinerated. Yellow bin, rest of all plastics should be autoclaved red bin. प्लास्टिक रेड बिन में जाएगी, बाकी जो पीपीई किट है, फेस मास्क और ग्लव्स वगैरह हैं, ये येलो बिन में जाएंगे। इनको 1% हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन में पहले डिसइंफेक्ट कर देंगे या 70% आइसोप्रोपाइल अल्कोहल से इनको डिसइंफेक्ट करके तब भेजा जाएगा। सेपरेट लॉन्ड्री फैसिलिटी शुड बी अवेलेबल वेयर एवर पॉसिबल। डिस्पोजेबल सीट शुड बी यूज्ड। लॉन्ड्री ऑफ एक्टिव क्वारंटाइन to be soaked in 5.5% hypochlorite for 30 minutes, followed by wash by hot water at 70 degrees Celsius temperature. Departments like cardiology, gynecology and obstetrics, radiotherapy and dialysis units should follow the same protocol for staff sanitation, disinfection and protection. Cardiology department should have dedicated and fully equipped ward with separate entry exit, dedicated cath lab for COVID positive patients to be admitted. Gynecology and obstetrics should have dedicated and fully equipped ward with separate entry exit, dedicated COVID positive OT and labor room to be admitted. All departments should have round the clock services with trained paramedical and medical staff. All dedicated OTs, cath labs, wards, labor rooms should have separate donning and doffing rooms. Donning and doffing rooms separate होना चाहिए, same नहीं होना चाहिए. Doffing room में wash basin होना compulsory है, और अगर OT में जा रहे हैं, किसी का surgery करने जा रहे हैं, तो उसके लिए भी donning room में भी जो है जरूरी है, compulsory है. Disinfection of machines, bed seats, beds and surrounding equipment should be done after each dialysis. All disposables, tubes, catheters should be disposed. Dialysis patient with acute kidney injury, in case of acute renal disease, if it is an emergency, bedside dialysis can be done following all standard precautions. Disinfection and sanitization of all machines and equipment must be performed as per standard protocol. Cardiology patient care for acute coronary syndromes. COVID symptoms can often overlap with cardiac symptoms, especially in cases with acute coronary syndrome. So extreme precautions to be taken while approaching these cases. It is important to rapidly identify and triage patients who have suspected COVID-19 infection and underlying cardiovascular diseases. All such cardiac patients coming to emergency need screening for COVID-19 risk. What should be the screening strategy in the triage area? Based on the history, symptoms of breathlessness, cough, fever, contact, travel, based on above, the exposure risk can be categorized according to the following: low risk, no history of breathlessness, cough, fever, contact, travel; high risk, above symptoms are positive, patient is on oxygen, or abnormal X-ray if available. However, cardiac and COVID-19 patients can often have an overlap of such symptoms, especially breathlessness, cough, and in times of
prepare community spread, history of contact and travel may not be very discerning in this regard. Ideally, all patients with acute coronary syndromes being considered for admission need to be lab tested for COVID before proceeding for admission. The advantage of such an approach will be to avoid a retrospective diagnosis of a positive COVID-19 case after admission, which is, if happens, means inadvertent exposure to a large number of healthcare workers as well as other patients. Catheterization lab rules, although to be avoided if a patient undergoes an urgent cardiac catheterization and COVID-19 test report is still awaited, the case be done with full precautions and PPE cover. Also, for all such cases, interventions should have concurrence of team faculty members, since each procedure puts all staff involved at considerable risk. Patients with severe acute respiratory distress syndrome, like picture, should not be brought to the catheterization laboratory. Patients with COVID-19 or suspected COVID-19 requiring intubation should be intubated prior to arrival in the lab. Make efforts to avoid emergent intubation in the catheterization laboratory, as this is an aerosol generating procedure with increased exposure risk to the lab personnel. Deferment of all non-urgent procedures to reduce demand on beds, use of PPE, staff and other resources. Disinfecting the cardiac catheterization lab. Ultraviolet light exposure to 56 degrees Celsius for 30 minutes. Lipid solvents, diethyl ether, 75% ethanol, chlorine containing disinfectants, peracetic acid and chloroform effectively inactivate COVID-19 organism, while chlorhexidine is considered ineffective. Hydrogen peroxide, 3% spray, mist fogging can be used for air disinfection. Instruments should be cleaned with 2000 milligram per liter chlorine containing disinfecting solution or 1% hypochlorite and wiped with water after 30 minutes. The floor and wall, 1.5 meter from the floor and below, should be wiped with 2000 milligram per liter chlorinated disinfectant solution and sprayed with 3% hydrogen peroxide, again if necessary. After disinfection, the hospital infection control committee should be consulted prior to using the lab again. Gynecology and obstetrics protocols should have dedicated and fully equipped ward with separate entry exit, dedicated COVID positive OT and labor room to be earmarked. Suspected pregnant COVID woman should be sent to triage area or suspected isolation ward, nasal swab for COVID-19, connect pulse oximeter, take SpO2 hourly, oxygen saturation more than 94%. All this should be done in complete precaution, wearing PPE kit and N95 mask. If not in labor, keep the patient there. If in labor, try to perform vaginal delivery. Otherwise, lower segment cesarean section in dedicated OT with all precaution. Cut short second stage of labor in vaginal delivery if patient is exhausted or hypoxic. Only cord clamping can be done. LSCS to be done preferably in spinal or epidural anesthesia over GA, because aerosol contamination can occur in GA. Post delivery patient should be sent to triage or suspected isolation ward. Breastfeeding is debatable. Prefer expressed breast milk, otherwise mother can feed with full protection. EBM ही दें वो ज्यादा बेटर. Transmission, with regard to vertical transmission, transmission from
मदर टू बेबी एंटीनेटल और इंट्रापार्टम इमर्जिंग एविडेंस नाउ सजेस्ट दैट वर्टिकल ट्रांसमिशन इज प्रोबेबल although the proportion of pregnancy affected and the significance to the neonates has yet to be determined. At present, there are no recorded cases of vaginal secretions being tested positive for COVID-19. At present, there are no recorded cases of breast milk being tested positive for COVID-19. Now we come to the infection prevention and control. Benefits of IPC, protecting yourself, protecting your patients, protecting your community and environment. Elements of standard precautions, hand hygiene, respiratory hygiene, PPE as per risk, PPE donning and doffing, environment cleaning and disinfection, safe handling and cleaning of soiled linen, patient cloth, waste management, now hand hygiene, how to hand wash, duration of hand wash is isme 15 to 20 seconds aapko show ho raha hoga, lekin duration of the entire procedure is 40 to 60 seconds. Wet hands with water, apply enough soap to cover all hand surfaces, rub hands palm to palm, right palm over left dorsum with interlaced fingers and vice versa, palm to palm with fingers interlaced, backs of fingers to opposing palm with fingers interlaced, interlocked, rotational rubbing or left thumb clasped in right palm and vice versa. आगे दिखाएंगे आपको और इसको इजिली आप जो है स्टेप्स को सिमन के से समझ सकते हैं. एज फॉर सीधा, तो सीधा जो है सीधा हाथ करके आप पहले सोप लगा लें अच्छी तरह. सोप लगाने के बाद सीधा हाथ को इस तरह से सीधा जो है स्टेप्स 10-10 बार रिपीट करने हैं. सीधा हाथ करें जो है, उसके बाद उल्टा 10 बार, ये यू हो गया, यू से उल्टा, फिर दूसरा हाथ में उल्टा, फिर आई एस यू के बाद आई, आई से इंटरलेस्ड करके आप जो है करें हाथ को इस तरह से, दूसरे हाथ को इंटरलाइज करके करें जो है. एम एम फॉर मुट्ठी, इस तरह से मुट्ठी को करके करें 10 बार, दूसरे हाथ की मुट्ठी को करें बना के दूसरे उसमें पकड़ के 10 बार. ए से अंगूठा, अंगूठे को इस तरह करके करें 10 बार, दूसरे अंगूठे को करें. एन से नेल्स, नेल्स को करें 10 बार, दूसरे हाथ के 10 बार पाम पर, फिर लास्ट में कलाई, कलाई को आप 10 बार करें इस तरह दोनों हाथों की, फिर आप रेनी टैप वाटर से हाथ अपना धो लें. एंटायर प्रोसीजर विल टेक अबाउट 60 सेकेंड्स. योर 5 मोमेंट्स फॉर हैंड हाइजीन. हैंड वॉश के लिए जो फॉर्मूला है वो सिमन के, एस यू आई एम ए एन के, एस फॉर सीधा, यू फॉर उल्टा, आई फॉर इंटरलेसिस करके करें उंगलियां जिससे आपके साफ हो जाएंगी अंदर. एम फॉर मुट्ठी, मुट्ठी बना करके एक दूसरे फंसा करके करें. ए अंगूठा, एन फॉर नेल्स और के फॉर कलाई. ये एक सिंपल फॉर्मूला बना दिया गया है जिसे याद रहे. योर 5 मूवमेंट्स फॉर हैंड हाइजीन. 1 बिफोर टचिंग ए पेशेंट, 2 बिफोर क्लीनिंग और एसेप्टिक प्रोसीजर,
थर्ड आफ्टर बॉडी फ्लूड एक्सपोजर रिस्क, फोर्थ आफ्टर टचिंग ए पेशेंट, फिफ्थ आफ्टर टचिंग पेशेंट सराउंडिंग्स। स्टेप्स ऑफ हैंड रब और हैंड वॉश, फर्स्ट ऑफ ऑल रिमूव ज्वेलरी बिफोर हैंड रब और हैंड वॉश। ड्यूरेशन फॉर हैंड रब इज 15 to 20 to 30 सेकेंड, इसमें 15 to 20 सेकेंड दिया हुआ है लेकिन नाउ इट इज इंक्रीज, ड्यूरेशन इज 20 to 30 सेकेंड्स। ड्यूरेशन फॉर हैंड वॉश इज 40 to 60 सेकेंड्स। वॉल्यूम ऑफ हैंड सैनिटाइजर इज 3 to 5 ml। वॉल्यूम ऑफ सोप enough to produce lather. Very important, rub hands together until dry for hand rub. Rub all surfaces thoroughly doing 6 steps. When is hand hygiene a must? Before touching any devices, equipment attached to the patient, indwelling catheter, any other drain, ventilation equipment, drying a specimen, placing IV line. After all above activities, after touching door, Almira handles, handling patient, chart, monitor, touching own nose, mouth, hair. Now we come to respiratory hygiene. Avoid patient care areas. If you have a respiratory infection, stay home if possible. Wear a mask during hospital visits. When you cough or sneeze, cover your nose and mouth with a tissue or cough or sneeze into your elbow, not your own hands. Wash hands with soap and water. Clean your hands after coughing or sneezing. PPE for use in healthcare for COVID-19, face mask, N95 mask, face shield, goggle, gown, apron, gloves, head cover. Gloves, types and uses. सभी को मालूम होगा ये तो, ज़्यादा ज़रूरत नहीं है. Uses of mask. Mask use N95 when examining the known positive patient, when taking samples from suspect cases, when doing bacterial cultures of respiratory samples from COVID-19 suspected cases in biosafety cabinets, when doing RNA extraction in biosafety cabinets. If an N95 mask is not available, triple layered surgical mask. You triple layered for all other specimens. Do not touch front portion of mask with hands while or after. Single use long sleeved fluid resistant gown. Single use long sleeved fluid resistant or reusable non fluid resistant gowns. Plastic aprons to be used on non-fluid resistant gowns. Quality of gowns depends on weight in grams per square meter, fabric strength test, tensility and strength test, seam and joint test, moisture vapor transfusion test, synthetic blood penetration test. Headwear. Goggles fit the face immediately surrounding the eyes and form a protective seal around the eyes. This prevents aerosols from entering under or around the goggles. Head covers and shoe covers. Shoe and head covers provide a barrier against possible exposure within a contaminated environment. This must be fluid resistant and preferably of the same material as gown. Prerequisites before donning PPE. Wear a scrub suit or ICU dress before donning. Do a hand hygiene. Select PPE of correct size. Always put on PPE before contact with the COVID-19 patient. Wear PPE only in designated donning area. Points to remember for PPE. Always remove PPE after completing the task. Disinfect the PPE components before discarding. Never reuse until instructed. Clean and disinfect before reuse. Change PPE if it has any defect or gets contaminated during procedure. Remove carefully to avoid contamination infection. Do not touch PPE components from front after using. Never touch your face or any part while using PPE. Putting on donning PPE.
perform hand hygiene, put on scrub suit, ICU dress, put on protective pants, both sub covers, gown, inner pairs of gloves, mask, head cover, eye cover, face shield, outer pair of gloves. Putting off, doffing of PP, take out outer pair of gloves, do hand hygiene over inner pair gloves with hand rub, remove shoe cover, disinfect with 70% alcohol, do hand hygiene on inner with hand rub, remove face shield, disinfect with 70% alcohol, do hand hygiene again on inner gloves, remove head gear, disinfect with 70% alcohol, do hand hygiene again on inner pair gloves with hand rub. Putting off, doffing PP, remove gown, disinfect with 70% alcohol, do hand hygiene again on inner gloves, remove, disinfect with 70% alcohol, remove disposable pants, disinfect with 70% alcohol, remove inner pair of gloves, disinfect with 70% alcohol, do hand hygiene with hand rub. And in last, hand washing is also mandatory. Go with the card. आप लोगों को हम एक वीडियो दिखा रहे हैं जिसमें आपको डोनिंग डॉफिंग दिखलाई जाएगी. इसको दिखा दें तभी दूसरे को ऑन करेंगे. Steps of donning of PP. First, remove all your jewelry, watch, wallet, belt, and keep it aside. Tie your hair. Check all PP are in place and not damaged. Shoe cover, gloves, gown, mask, eye shield, headgear. Cut the sedative before donning. Now perform hand hygiene. Take enough alcohol based rub on your palms. Rub it palm to palm, then between the fingers, back of the hand, then fist, then rub both the thumb, then all fingertips and nail in placing in center of the palm. Do same to both the hands. Last, rub the wrist. The entire procedure will take around 20 to 30 seconds. तो करता है कितने बजे भरा गया वो? You can use a chair to wear shoe covers. That chair should be allotted to the donning area. The shoe cover should be placed over the lowers. Then first wear inner gloves. Next, wear gowns. Open the gown.
square the gums slowly. Strap it at the back. Pull the gloves over the gum and tape the gloves so that inner gloves are in tight secured position. Fold the sticky edge of the tapes so that it could be easily removed at the end of doffing. Rest the mask over the chin, hold the lower back and pull it at the back. Now hold the upper band and fasten the mask. Take two fingers to check the mask is snugly fit. Exhale three times to see there are no gaps. Now wear headgear and cover your hairs properly. Wear goggles and eye shield by holding it back. Secure your eye shield or goggles. Now wear second pair of gloves. It would be better if inner and outer gloves are of different color to see any tears later. From behind.
decontaminated with 70% ethanol. Clean your inner gloves again. Now remove headgear from behind. Insert a finger, pull it away by rolling it out. Decontaminate it with 70% ethanol spray. Discard the bin, yellow bin. Clean your inner gloves. Perform all hand hygiene steps. Now remove the cellotapes which were tied on the cuff of the gun and the gloves. Now remove the gun, open the knot, hold the gun from behind, pull it away to wrap it outwards. The gun should be away from the body. Decontaminate with 70% ethanol. Discard and yellow bin. Clean your inner gloves again. Lastly, the mask to be doffed. Hold the mask, the lower strap first, pull it from behind, hold the strap on one hand, and now remove the upper strap. Decontaminate with 70% ethanol, discard in yellow bin. Now remove the inner pair of the gloves. Cautiously, by not touching your hands, insert a finger and remove outwards. Decontaminate with 70% ethanol, throw in red bin. Now we come to environment surface cleaning. A trauma emergency includes beds, mattresses, patient trolley, IV poles, medicine trolley, ventilator surfaces, humidifiers, monitors, tubing surfaces. Surface cleaning has to be done 3 times in a day. Wear PPE kit before doing disinfection and cleaning procedure. First, clean thoroughly with detergent and water with a clean cotton gauze piece. Let it dry. If the cloth becomes dirty enough, change the cloth. After drying, disinfect with 0.5% hypochlorite or bleaching powder solution. Several wipes may be required to disinfect a surface. Metal surfaces, disinfect with 0.5% hypochlorite or bleaching powder, followed by disinfection with 70% alcohol. After 5 to 10 minutes, floor and wall cleaning and disinfection are to be done with 7.35% hydrogen peroxide and 0.23% peracetic acid. Wash your hands with soap and water after doffing PPE. OT at trauma emergency.
sterilize and disinfect the OT after every infected surgery, COVID suspect or positive patient surgery. Do fogging with hydrogen peroxide based disinfectant. Example, 7.35% weight by volume hydrogen peroxide and 0.23% weight by volume per acetic acid, or hydrogen peroxide with 0.01% weight by volume silver nitrate, IP, 10% weight by volume hydrogen peroxide. All surface needs to be disinfected properly with 0.5% hypochlorite. Walls and floor are to be disinfected with 0.5% hypochlorite bleaching powder solution. Remove gross soil visible to naked eye. Now we are coming to the cleaning of floors. Remove gross soil prior to cleaning and disinfection. If any needle or sharps are there in the floor, segregate in puncture proof box safely. White colored puncture proof box. Use separate mop for different areas, lab area, corridors, offices. Do not use broom or vacuum cleaners. Use dust control mop prior to wet mop. Do not lift dust mop off the floor. Use swivel motion. Never shake the mop. Minimize turbulence. Progress from the soil area, touch to the soil areas, high touch and from high surfaces to low surfaces. Wash the mop under running water before doing wet mopping. An area of 120 square feet to be mopped before re-dipping the mop in the solution. Cleaning solution to be changed after cleaning an area of 240 square feet. Change more frequently in heavily contaminated areas when visibly soiled, and immediately after cleaning, blood and body fluids spill. Triple bucket system for floor cleaning. For washing, rinsing and sanitizing, where a different bucket and sponge or mop is used for each task. For washing, first bucket with water and detergent is used only for this purpose and will not be used for rinsing or sanitizing. For rinsing, second bucket with water only used solely for this purpose. A third bucket containing water and disinfectant solution shall be used for disinfection only. Disinfecting ambulance. Driver of ambulance must wear personal protective equipment. Patient and attendant should be provided with triple layer mask and gloves. Disinfect all surfaces within ambulance and detergent and water followed by 1% hypochlorite solution, and all metal surfaces to be also disinfected with 70% alcohol after using hypochlorite. Disinfect the floor of ambulance with 1% hypochlorite solution. After cleaning, if disposable pads are used, discard them in yellow bag. After cleaning, wash the cloth with detergent and sun dry under mop heads only. All washed mop heads must be dried thoroughly before reuse. Clean sanitation cart and carts used to transport biomedical waste daily. All attachments of machines should be removed, emptied, cleaned, dried before restoring. Laundering patient cloths. Place soiled cloths in designated container for laundering. Do not shake the cloths. Patient cloths laundry is to be done by dipping in 0.5% hypochlorite solution for 30 minutes, followed by washing with detergent and hot water. Temperature of water should be 70 degrees Celsius, or the patient may dispose cloths in yellow bins or for incineration. Safe handling and cleaning of soiled linen. Wear PPE before taking out dirty linen. Do not shake the linen. Carry soiled linen in covered containers or yellow colored plastic bags to prevent spills and splashes, and confine the soiled linen to designated areas, internal storage area,
until transported to the laundry. These bags must be labeled with the sign of Corona Ward. Wash hands with soap and water after discarding PPE. Waste management, labeling of waste. All waste has to be in double layered waste bags. Previously, we are using single layered medical waste bags, but nowadays we have to use double layered medical waste bags. It is mandatory for the COVID-19 cases. Label the waste as COVID-19 waste. Spray 0.5% hypochlorite to decontaminate outer surface. Now we are sowing the bins. Three bins, one cleaner and one box. जनरल वेस्ट के लिए आपके पास ब्लैक कलर का होता है जो बायोमेडिकल वेस्ट से रिलेटेड नहीं है, येलो कलर का है जो ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट, कीमोथेरेपेटिक ड्रग्स, सॉइल्ड वेस्ट, एक्सपायर्ड और डिस्कार्डेड मेडिसिंस एंड सॉइल्ड लिनन. इसी में आपका पीपी किट वगैरह जाएगा प्लास्टिक को छोड़ करके. कॉन्टामिनेटेड प्लास्टिक वेस्ट रेड बिन में जाएगा जो रिसाइकलेबल होगा. इसमें जैसे आपका चश्मा है, हेड कवर चश्मा जो है वो वगैरह जाए, जो प्लास्टिक की चीजें वो जाएंगी. और लास्टली जो फोर्थ, एक तो आपका ये फोर्थ जो है इसमें शार्प एजेस हैं, शार्प एज मेटल्स, कोई भी जो इंस्ट्रूमेंट है वो सब इसमें जाएंगे पंचर प्रूफ में वाइट कलर में. और जो ब्लू है वो आपका ग्लास के लिए है, ब्रोकन और डिस्कार्डेड एंड कॉन्टामिनेटेड ग्लास इंक्लूडिंग मेडिसिन वाइल्स एंड एम्पूल्स. बायोमेडिकल वेस्ट में कोई वैसा डिफरेंस नहीं है, पहले जैसा था वही था, क्योंकि पहले भी येलो में हम ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट जो भी होता था वो सब डालते थे, कीमोथेरेपी ड्रग्स ये सब पहले से चल रहा है. सॉलिड वेस्ट जो है इसी में जो पीपीई किट वगैरह है उसको डालना है, और जो प्लास्टिक वाला सामान है, जो प्लास्टिक से रिलेटेड चीज है बायोमेडिकल वेस्ट, वो रेड कंटेनर में डालना है. और वाइट वाला पंक्चर प्रूफ जो होता है वो शार्प एजेस मेटल इंस्ट्रूमेंट्स के लिए होता है, और जो ब्लू वाला होता है कंटेनर वो ग्लास, ब्रोकन ग्लासेस के लिए, ग्लास जो आपका बायोमेडिकल वेस्ट है जो है उसके लिए है. मेन डिफरेंस इसमें यह है कि हमको अब इसमें डबल लेयर्ड करना है. पहले हम सिंगल पॉलीथीन सिंगल बैग यूज करते थे और डबल बैग यूज करना है. दूसरा उसको लेवल कर देना COVID-19 बायोमेडिकल वेस्ट, अगर कोई भी COVID-19 का पेशेंट है तो. ब्लैक बिन ओनली इन क्वारंटाइन एरिया, ऑफिस एरिया, ट्रॉमा इमरजेंसी एरिया. Treat the non-infected routine waste as general solid waste and dispose to local municipal or as per rule. Spill management. Worker assigned to clean the spill should wear gloves and other personal protective equipment. Most of the organic matter of the spill to be removed with absorbent material. Surface to be cleaned to remove residual organic matter. Use disinfectant hypochlorite 1% for small spills and 10% for large spills. Cover the spill with absorbent cotton or a cloth. Disinfect the surface with 10% bleach for 10 to 15 minutes. Now use cloth or cotton to absorb the spill. Collect the spill with a scoop and discard it in the yellow or red bag. Finally, mop with detergent and water. Now we are coming to handling dead bodies. Fill all openings of dead body with cotton balls or gauze dipped in 1% hypochlorite solution. Remove all tubings and discard in appropriate bin.
Dab the body with double layer cloth soaked in 1% hypochlorite. Wrap again in leak proof wrapping sheet. Disinfect the surface with 1% hypochlorite. Transfer the body through separate passage to mortuary. Wear PPE while transporting. आपको अगर कोई भी कोविड पॉजिटिव पेशेंट है आपके यहाँ और उसकी डेथ हो जाती है तो इमीडिएटली सीएमओ आगरा को इन्फॉर्म करना है. थैंक्स. अब आप लोगों को डॉक्टर राम विपुल शर्मा कुछ बताएंगे और ये फॉर्म वगैरह जो भरना है वो बताएंगे, उसके बाद हम क्वेश्चन आंसर लेंगे. सभी को नमस्कार. मैं डॉक्टर राम विपुल. एक पोस्टर आपको अभी दिख रहा होगा स्क्रीन पर. जवाब नहीं है. ये इस तरह का पोस्टर है. आपको कोई और भी आप आईसी या कुछ ऐसा आप अपने ओपीडी या वेटिंग एरिया में लगा सकते हैं. तो जो पेशेंट आ रहे हैं वो उनको देख के उसकी जानकारी ले सकते हैं वेटिंग एरिया में या ओपीडी एरिया में, या कोई और भी लगा सकते हैं. और भी अगर कोई कोरोना से संबंधित कोई एजुकेशन के लिए कोई पोस्टर है वो भी आप लगा सकते हैं. तो इन्फेक्शन प्रिवेंशन एंड कंट्रोल में सर ने अभी आपको सारा पीपीटी बता दिया. इसको मैं थोड़ा सा जो इसके स्टैंडर्ड जो कुछ चेक पॉइंट्स हैं सिर्फ खाली उन्हीं के बारे में बताऊंगा. सबसे पहला तो हैंड वॉशिंग का था. तो स्टाफ सारा हैंड वॉशिंग सीख ले अच्छे से, जो 6 स्टेप बताई थी कैसे कैसे कौन सी स्टेप करनी है. और हैंड वॉशिंग के बाद रेस्पिरेटरी हाइजीन का है, पर्सनल प्रोटेक्शन का है, वही सारा पीपीई का. सेफ इंजेक्शन प्रैक्टिस, शार्प मैनेजमेंट, ये वही बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट आ गया. डिसइंफेक्शन कैसे कैसे कब कब होना है. लेनिन का भी मैनेजमेंट है इसमें. अच्छा, डिसइंफेक्टेंट में अब हम सोडियम हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन यूज कर रहे हैं. सोडियम हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन हमको 1% यूज करना है. 1% हमको हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन यूज करना है. तो ये 1% कैसे बनेगा, अगर आपके पास 5% वाली केन आ रही है उसका अलग बनाने का तरीका रहेगा. 10% वाली केन आ रही है उसमें कितना पानी मिलाना है, कितना हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन मिलाना है, इससे वो 1% बन सके. एग्जांपल, अगर हमारे पास 5% वाली केन है और हमको 5 लीटर सॉल्यूशन बनाना है तो हम 4 लीटर पानी लेंगे और 1 लीटर हम सोडियम हाइपोक्लोराइट उसमें मिला लेंगे. तो वो हमारा 1% का बनेगा 5 लीटर का सॉल्यूशन. तो ऐसे ही आप देख लीजिए आपके पास कितना परसेंट का कौन सा अवेलेबल है. तो जो स्टाफ बनाता हो उसको वो अच्छे से पता हो कैसे मिला के कितना परसेंट का बनाना है. इसको फ्रेश ही बनवाए, ज्यादा लंबा स्टोर नहीं करना है. तो कम बनवाइए, 2 लीटर 5 लीटर, इससे ज्यादा नहीं.
सिस्टम सर ने बता ही दिया, ये तीन बाल्टी वाला होता है, एक किसी ट्रॉली पे या ऐसे कोई मूवेबल कार्ट हो जिसके ऊपर तीनों बाल्टी रखी रहती हैं, एक बाल्टी में साफ पानी रहेगा, एक में सर्फ का रहेगा या डिटर्जेंट का, और एक में जो हमारा डिसइंफेक्टेंट सॉल्यूशन है सोडियम हाइपोक्लोराइड, एक बाल्टी में उसका रहेगा। जैसे हम मॉपिंग कराते हैं, पोंछा लगवाते हैं, तो उसको पहले रिंस करना है हमको क्लीन वाटर में, क्लीन के बाद फिर हम सर्फ में डालेंगे इससे वो साफ हो जाए, और फिर फाइनली उसको डिसइंफेक्टेंट में भिगो के तब फिर उसका पोंछा लगाएंगे। ये स्क्रीन पे आपको चेकलिस्ट दिख रही है, इसमें नेम ऑफ नोडल पर्सन पूछा है, नोडल पर्सन वही हैं जो आप आज ट्रेनिंग ले रहे हैं, तो आप सब नोडल बन जाएंगे। तो इसमें सबसे पहले आपको एक इन्फेक्शन कंट्रोल टीम बनानी है, इन्फेक्शन कंट्रोल टीम नोडल ऑफिसर की अध्यक्षता में रहेगी, उसमें और भी तीन चार स्टाफ आप जोड़ सकते हैं, नर्सिंग से ले सकते हैं, पैरामेडिक से ले सकते हैं, या कोई और एक्टिव हॉस्पिटल का आदमी हो उसको ले लीजिए, क्लीनिंग स्टाफ से भी ले सकते हैं, चार पांच लोगों की टीम बनेगी जो पूरे हॉस्पिटल में अपना निरीक्षण करेगी, और जहाँ जहाँ पे हमारे इन्फेक्शन की जो जो प्रैक्टिसेस हो रही हैं उनको वो मजबूत करेगी कि कहीं पर कोई कमी ना आए। एक तो टोटल नंबर ऑफ बेड होता है हॉस्पिटल में, सपोज आपका 20 बेडेड हॉस्पिटल है तो टोटल नंबर ऑफ बेड आपका 20 हो गया। अब उस 20 बेड्स में से थोड़ा सा बायफर्केशन करना है, बायफर्केशन कैसे करना है, एक तो आपका रेड जोन, सर ने बताया था रेड जोन बनेगी, और एक ग्रीन जोन बनेगी। हॉस्पिटल एंट्रेंस में सबसे पहले आपको अपना एक स्क्रीनिंग एरिया बनाना है, जो मेन एंट्रेंस होगा जहां से पेशेंट अंदर घुसता है वहां पर आपको एक स्क्रीनिंग एरिया, एक प्रिंट आउट वहां पर लगा दीजिएगा स्क्रीनिंग एरिया का। स्क्रीनिंग एरिया में एक थर्मल स्कैनर हो जिससे कि हम टेम्परेचर ले सकें, पेशेंट को मास्क पहना सकें अगर मास्क नहीं है तो, और उसका हैंड सैनिटाइज करा दें। ये बेसिकली तीन काम स्क्रीनिंग एरिया में होने हैं। स्क्रीनिंग के बाद अंदर आएगा तब वो ट्राइज में जाएगा, ट्राइज वो एरिया है जहाँ पे हम एक पूरा जनरल उसका चेकअप करेंगे, जनरल असेसमेंट करेंगे कि पेशेंट को क्यों आया हॉस्पिटल में, क्या बीमारी है, क्या परेशानी है, और उसको कहाँ जाना है। हड्डी का है तो ऑर्थो वाले को दिखाना है, गायनिक का है तो गायनिक पे जाना है ना, बच्चा है तो पीडियाट्रिशियन पे भेजना है, उसको कहाँ जाना है, या उसको हमें बाहर रेफर करना है, या वो लग रहा है कि वो कोरोना पॉजिटिव हो सकता है तो उसको रेड जोन में भेजना है। तो जहाँ भी भेजना है वो सारा आपका डिसीजन ट्राइज एरिया में होगा। ट्राइज एरिया में एक डायग्नोस्टिक कोई टेबल चेयर या बेड भी रख सकते हैं, और जो स्टाफ बैठेगा वहाँ पे डॉक्टर या कोई पैरामेडिक हो या नर्सिंग का हो उसके लिए वहाँ अरेंजमेंट, बाकी जनरल इंस्ट्रूमेंट्स आपके जो एग्जामिनेशन के होते हैं वहाँ वो रखना चाहें तो वो रख सकते हैं। ट्राइज के बाद आपके पेशेंट को पता चल जाएगा कि उसको अब क्या करना है, कहाँ जाना है। अब दोबारा से चेकलिस्ट के ऊपर आऊँगा मैं, इसमें ये पूछा है सस्पेक्टेड केसेस के लिए आइसोलेशन बेड कितने हैं, और एक जो हम यूज करते हैं वो थोड़ा गया, इसमें दूसरी आपको दिख रही है, मेन मेन पॉइंट्स वही हैं और अलग है। कंफर्म्ड केस के लिए कितने बेड हैं, तो एक एरिया हमको ऐसा बनाना है कंफर्म्ड केस के लिए, हालांकि हम कंफर्म्ड केस नहीं ले रहे हैं ना ही हम डील करेंगे कन्फर्म में, मीन टाइम के लिए हमने हमने आप किसी एडमिट पेशेंट की जांच कराई और वो पॉजिटिव निकल आता है, तो जब तक वो रेफर होगा तब तक उसको हमें एक कंफर्म बेड में रखना पड़ेगा। तो वो एक अलग रूम हो, कोई छोटा या कोई ऐसा जगह हो जिसका रास्ता अलग से हो, फिर तो बाकी के आपके बेड सस्पेक्टेड केस वाले रहेंगे, जिसको हम रेड जोन कहते हैं या होल्डिंग एरिया कहते हैं, जब तक उसकी टेस्ट रिपोर्ट नहीं आ रही है या हमें कुछ टाइम के लिए उसको एडमिट करा है या इमरजेंसी में आया है, हमको इमरजेंसी प्रोसीजर कर रहे हैं, तो आपका वो रेड एरिया या होल्डिंग एरिया या सस्पेक्टेड एरिया वो रहेगा।
आईसीयू अवेलेबल है, कितने बेडेड है, आईसीयू बेड की संख्या आएगी, वेंटिलेटर है तो कितने हैं, सक्शन मशीन कौन सी वाली है, सेंट्रलाइज सक्शन है या मूवेबल सक्शन है, पल्स ऑक्सीमीटर की संख्या कितनी है, ऑक्सीजन मैनिफोल्ड अगर सेंट्रल सप्लाई है तो ये होगा, नेबुलाइजर मशीन कितनी है, थर्मल स्कैनर कितने हैं, पीपी किट कितनी है, स्पिल किट है कि नहीं है, एप्रन लैब कोट फॉर क्लिनिशियन है कि नहीं है, वेस्ट हैंडलर्स के लिए हैवी ड्यूटी ग्लव्स और गमबूट्स हैं कि नहीं है, N95 मास्क कितने अवेलेबल हैं हॉस्पिटल में, थ्री बकेट फॉर मॉपिंग, ये वही थ्री बकेट था अभी जो बताया था सफाई के लिए, वो अवेलेबल है कि नहीं है, हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन कितने लीटर में है, एल्कोहल बेस्ड हैंड रब कितने लीटर में है, लिक्विड सोप कितने लीटर में है, कोई और डिसइंफेक्टेंट आप यूज़ कर रहे हो जैसे कि फिनाइल है या हाइड्रोजन परऑक्साइड है तो वो सब है तो कितनी क्वांटिटी में है। अगला इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है डेडिकेटेड ब्लॉक में सेपरेट एंट्री या एग्जिट है कि नहीं है, जो आपने डेडिकेटेड ब्लॉक अभी जो करा है उसमें सेपरेट एंट्री और एग्जिट होनी चाहिए, कभी कोई कोविड पेशेंट भर्ती रहा है कि नहीं, यस और नो, ये वो इंफ्रास्ट्रक्चर का अब वो दिखा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या क्या होना चाहिए, फिजिकल सोशल डिस्टेंसिंग के लिए स्पेस है कि नहीं है, आपने जो होल्डिंग एरिया बनाया है या जो ट्रायल बनाया है ऐसा नहीं उसमें भीड़ नहीं लग जाए, एक एक करके मरीज आए और उनका असेसमेंट हो, आईसीयू अगर है तो उसमें बेडों के बीच में 2 मीटर की दूरी होनी चाहिए, या कोई भी वार्ड अब आप बना रहे हैं किसी भी जोन में बना रहे हैं तो हर वार्ड में हर बेड में बीच में दूरी 2 मीटर की रखनी है, या एक बेड छोड़ के दूसरे बेड में मरीज को भर्ती करा सकते हैं। वाटर सप्लाई इलेक्ट्रिसिटी 24/7 है कि नहीं, बैकअप है कि नहीं है, अगर है तो यस, नहीं है तो नो हो जाता है, हैंड वॉशिंग फैसिलिटी है कि नहीं है स्टाफ के हैंड वॉश के लिए और पेशेंट के भी हैंड वॉश के लिए, टॉयलेट्स कितने हैं वार्ड में आपके पास, अलग अलग सेपरेट जेंडर के लिए है कि नहीं है, एम्बुलेंस से रिलेटेड चेक पॉइंट है, एम्बुलेंस के लिए आपने डेडिकेटेड स्पेस बनाई है कि नहीं, मतलब कहाँ पार्क होती है, जहाँ पे पार्क होती है वहाँ पे एम्बुलेंस की हमको सैनिटेशन भी कराना है दिन में एक बार, अगर और अगर पेशेंट ला रही है तो जब भी पेशेंट लेने आएगी तो पेशेंट उतरेगा तो एम्बुलेंस सैनिटाइज होनी होनी है, आपने आइसोलेशन वार्ड का प्रोविजन रखा है कि नहीं, अगर कोविड का कोई कंफर्म या सस्पेक्टेड केस आता है, और वार्ड में बाहर शू रैक होना चाहिए, ऐसा नहीं पेशेंट अपनी चप्पल से अंदर चला जाए, दवाइयां ड्रग्स की कुछ इसमें चेक पॉइंट है, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन है कि नहीं, एंटीवायरल अवेलेबल है, एजिथ्रोमाइसिन अवेलेबल है और अदर्स, सपोर्ट सर्विसेज लेबोरेटरी लैब सर्विस दे रहे हैं कि नहीं, है तो यस नहीं तो नो, या फिर लिंकेज है आउटसोर्स से तो वो डाल देते हैं, CSSD सेंट्रल स्टरलाइज सप्लाई डिपार्टमेंट हॉस्पिटल के अंदर है कि नहीं, या जो छोटे सेटअप है उनमें लिखा तो ऑटोक्लेव रहता है तो वो भी इसमें मान लिया जाता है ऑटोक्लेव आप चला रहे हैं तो, लॉन्ड्री का क्या प्रावधान है, मैकेनाइज्ड है या आउटसोर्स है, लॉन्ड्री में देखिए अगर बाहर धोबी ले जा रहा है कपड़े धोने के लिए उसको चद्दर ऐसे नहीं देनी है, उसको 1% हाइपोक्लोराइट सॉल्यूशन में आप जितना भी लेन लेना है हॉस्पिटल का जितना भी कपड़ा है वो उसमें 10 से 15 मिनट डिप रहेगा, 10 मिनट बाद फिर वो उसको आप निकाल के साफ पानी में डलवा दीजिए तो जिससे धोबी आके उसको ले जा सके, डाइट किचन है कि नहीं, ब्लड बैंक या स्टोरेज है तो यस नहीं तो नो, रेडियोलॉजी में एक्सरे कौन सा है, स्टैटिक है, मोबाइल है, अल्ट्रासाउंड है कि नहीं है, सिटी स्कैन, एम्बुलेंस सर्विस, सपोर्ट सर्विसेज जो सेंट्रलाइज सप्लाई, मेडिकल एयर सक्शन ऑक्सीजन यस या नो, ऑक्सीजन के ऊपर फिर यहाँ पे कुछ चेक पॉइंट है,
कि अगर हमारे पास वो प्लांट है सेंट्रल वाला, ये बड़े हॉस्पिटलों में अधिकतर रहता है, वो कितनी कैपेसिटी का है, नहीं है तो नॉट एप्लीकेबल जगह है। सिलेंडर्स कितने टाइप के हैं, डी टाइप बी टाइप कितनी संख्या है, एक सामान्य जानकारी इसमें मांगी गई है। इंस्ट्रूमेंट्स या इक्विपमेंट जो जो होते हैं उनकी एएमसी अधिकतर होती है ही। तो जो इसका पांचवा एरिया है इन्फेक्शन प्रिवेंशन एंड कंट्रोल, ये देखिए मेन इसका एरिया है, सारी ट्रेनिंग इन्फेक्शन कंट्रोल के ऊपर ही है, तो ये एरिया हमारा फुलफिल होना चाहिए कि जैसे आपने इन्फेक्शन कंट्रोल कमेटी या टीम बना ली कि नहीं, आपके पास ट्रीटमेंट गाइडलाइन अवेलेबल होनी चाहिए, हालांकि ट्रीटमेंट नहीं करना है पर कोविड ट्रीटमेंट की एक कॉपी गाइडलाइन की अपने पास रखिए। स्टाफ के चेकअप के लिए और क्वारंटीन के लिए क्या व्यवस्था है, तो जो हॉस्पिटल में स्टाफ अभी काम कर रहा है वो हॉस्पिटल में ही रहना है या उसके आसपास रहना है, ये वाली गाइडलाइन है। कल्चर सर्विलांस, आईसीयू वगैरह में या होटल रूम में। वेस्ट मैनेजमेंट, तो बायोमेडिकल वेस्ट के सर ने बताए थे, अभी जो चार डब्बे हैं पीला नीला लाल और सफेद, ये चारों कैटेगरी सेग्रीगेट होती है कि नहीं, स्टाफ को मालूम होना चाहिए कौन सी कैटेगरी में क्या वेस्ट जाना है। और ट्रांसपोर्टेशन, कलेक्शन और ट्रांसपोर्टेशन, तो इसमें ट्रॉली होती है एक, जैसे आपके पूरे हॉस्पिटल में एक कोई ट्रॉली एक बना सकते हैं ढक्कन वाली ढकी हुई हो, तो उस ट्रॉली में सारा जो भी आपका डस्टबिन में वेस्ट निकला उसमें पॉली बैग रहता है डस्टबिन के ऊपर, तो उसको हम गांठ लगा देते हैं, बंद कर देते हैं, वो पॉली बैग उस ट्रॉली के ऊपर अंदर रखना है, तो उसे ट्रॉली आपके जहाँ जहाँ डिपार्टमेंट है वहां से वो घूमते हुए वो सारा वेस्ट इकट्ठा करके बाहर किसी एक एरिया में वो ला सकती है। तो ढक्कन बंद ट्रॉली में वेस्ट ट्रांसपोर्ट होगा, खुले में वेस्ट को नहीं ले जाना है। और बायोमेडिकल वेस्ट कलेक्ट करने के लिए CWTF की वैन आती है, उसकी लॉक बुक भी मेंटेन रहती है, तो वो अवेलेबल होनी चाहिए। ह्यूमन रिसोर्स, ये भी फिर वही सामान्य जानकारी आ गई, फिजिशियन एनेस्थेटिस्ट सर्जन कितने कितने हैं या ऑन कॉल हैं तो उनकी संख्या डालनी होती है, नर्सिंग स्टाफ कितना है, टेक्नीशियन कौन कौन से अवेलेबल हैं, स्टाफ के लिए एकोमोडेशन या ट्रांसपोर्ट की व्यवस्था है कि नहीं है, PPE का यूज आप प्रोटोकॉल के अकॉर्डिंग कर रहे हैं कि नहीं, खाली PPE अवेलेबल है हॉस्पिटल में बट उसका यूज भी स्टाफ का होना चाहिए। जैसे आप किसी सस्पेक्टेड वार्ड में अगर जो स्टाफ काम कर रहा है रेड जोन में काम कर रहा है तो वो PPE पहन के काम करेगा, जैसे ही वो बाहर आएगा वहीं की वहीं वो PPE को उतार देगा, डॉफिंग कर देगा। ऐसा नहीं करना है कि वो उसी किट में वो पूरे हॉस्पिटल में स्टाफ घूमता रहे, तो PPE के प्रोटोकॉल फॉलो होने चाहिए। आपने अपने हॉस्पिटल के सारे स्टाफ को कोविड ट्रेन दे दी है कि नहीं, वो चेक पॉइंट है। अच्छा, कैपेसिटी बिल्डिंग में देखिए ये सारा वही चेक पॉइंट्स है जिससे हम स्टाफ का ट्रेनिंग लेवल हम इंक्रीज कर सकें। तो जहाँ जहाँ वॉश बेसिन है उसके ऊपर 6 स्टेप का आप एक प्रिंट आउट कंप्यूटर से निकाल के प्रिंट आउट एक ऊपर लगा सकते हैं, हैंड वॉशिंग के 6 स्टेप हैं, तो जहाँ जहाँ हैंड वॉशिंग का है वहाँ ऊपर एक इसका पोस्टर या प्रिंट आउट लगवा दीजिए। जब भी स्टाफ हाथ धोएगा तो वो सामने पोस्टर रहेगा तो स्टेप उसको इजीली याद हो जाएंगी। ऐसी जो आपका PPE पहनने वाला और उतारने वाला जो एरिया है वहां पे उसका उसका पोस्टर लगा दीजिए। स्टैंडर्ड प्रिकॉशन क्या क्या लेने हैं, स्पिल मैनेजमेंट, ये सारे टॉपिक आपको नेट पे मिल जाएंगे, तो इनका प्रिंट आउट निकाल के आप 1% हाइपोसोल्यूशन कैसे बनाना है, तो ये सारा वही है, आप प्रोटोकॉल वहां पे लगा दीजिए। जैसे ऑटो क्लिप का प्रोटोकॉल मांग रहा है यहाँ पे, वेस्ट मैनेजमेंट जहाँ जहाँ बायोमेडिकल वेस्ट है तो उनके ऊपर उनका पोस्टर लग जाए कौन से बिन में क्या जाना है। यूनिडायरेक्शनल मॉपिंग, ये भी ट्रेनिंग वाला पार्ट है, तो जैसे सर ने बताया था मॉपिंग करनी है हमको या जो
पोंछा जो हम लगाते हैं वो यूनि डायरेक्शन में होना चाहिए, सिंगल डायरेक्शन, उसको दाएं बाएं नहीं चलाना है। जैसे किसी हॉल में अगर हमको पोंछा लगवाना है तो उसमें सबसे अंदर वाले पार्ट से स्टार्ट करते हुए सीधे बाहर लाते हैं, फिर उसको थ्री बकेट में अलग अलग डिप करके फिर दूसरे पॉइंट से चालू करेंगे, फिर खींचते हुए सीधे बाहर, तो एक सिंगल डायरेक्शन में लगना है। अच्छा, झाड़ू अस्पतालों में बैन है, झाड़ू का यूज ना करें, खाली वेट मॉप और ड्राई मॉप का यूज करना है। प्रोटोकॉल आ रहे हैं बार बार, ट्रीटमेंट का है कि नहीं है, वेंटिलेटर अगर है तो कैसे उसका प्रोटोकॉल लगाओ, आईपीसी का प्रोटोकॉल लगाओ, पीपीई का लगाओ, हैंड वॉशिंग का हो, ऑटोक्लेव का हो, अगर सैंपल कलेक्शन की व्यवस्था है तो उसका प्रोटोकॉल हो, स्पिल मैनेजमेंट का प्रोटोकॉल हो, डेड बॉडीज को हैंडलिंग करने का प्रोटोकॉल हो, सेफ्टी अवेयरनेस रिगार्डिंग कोविड, ये वही है आपको स्टार्टिंग में जो मैंने दिखाया था, कुछ अच्छा सा पोस्टर जो लोगों को मोटिवेट करता हो कोरोना के लिए, कोई एजुकेटिंग कोई मैसेज देता हो वो उसके लिए है, और बायोमेडिकल वेस्ट, डेटा मैनेजमेंट, टोटल नंबर ऑफ एडमिशन टिल डेट, ये डेटा हम 1 अप्रैल से लेते हैं कि 1 अप्रैल से अभी तक कितना टोटल एडमिशन हो गया, टोटल नंबर ऑफ डिस्चार्ज कितना हो गया उसके अकॉर्डिंग, पॉजिटिव केस कितने आ गए और नेगेटिव केस कितने आ गए, अगर कोई पॉजिटिव आता है तो उसकी रिपोर्ट आपने डिस्ट्रिक्ट सर्विलांस ऑफिसर को या सीएमओ ऑफिस में दी है कि नहीं, यस और नो, और अवेलेबिलिटी ऑफ ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्टिविटी कंप्यूटर एंड डेटा एंट्री ऑपरेटर, आपके हॉस्पिटल में ऐसी व्यवस्था है क्या जहाँ कंप्यूटर हो या इंटरनेट कनेक्शन हो या उनको चलाने के लिए कोई ऑपरेटर हो, ये वो चेकलिस्ट थी जो हम भरते हैं हॉस्पिटल में जाके, आप लोगों से पूछ पूछ के भरते हैं। इसका एक मेन समराइज इसका यही है कि एक स्क्रीनिंग एरिया एंट्रेंस पे, उसके अंदर एक ट्रायज एरिया, ट्रायज से पेशेंट को पता चलना चाहिए कि उसे जाना कहाँ है, फिर एक रेड जोन या होल्डिंग एरिया ऐसा हो जिसकी एंट्री और एग्जिट थोड़ा सेपरेट हो, ये आपके सबसे ज्यादा यूज में आएगी, उसमें ज्यादा बेड रखिए थोड़ा 8 या 7 और उनके बीच में 2 मीटर की दूरी रखिए। वो होल्डिंग एरिया या रेड जोन एरिया इसीलिए जब तक पेशेंट का रिपोर्ट नहीं आती है या इमरजेंसी में आया उसके लिए वो एरिया डेजिग्नेट है, उसी में उसका यूज आएगा सबसे ज्यादा इस समय, फिर अगर उसकी रिपोर्ट आ जाती है नेगेटिव तो उसको आप ग्रीन जोन में या हॉस्पिटल के दूसरे पार्ट में आप शिफ्ट कर सकते हैं। तो ये 3 मेन एरिया हमको फोकस रखना है, स्क्रीनिंग, ट्रायज और रेड जोन वाला एरिया। और कुछ रह गया है? नहीं सर, एक सर मैसेज देंगे आगे और। अच्छा, मैसेज दे लो फिर क्वेश्चंस आंसर करने के लिए। सर मैं वो गूगल सीट भेज दे रहा हूँ सर। अच्छा, गूगल शीट मैं वैसे डाल चुका हूँ और डाल दूंगा उसमें भी डाल दूंगा व्हाट्सएप पे। चलो भेज दो एक बार, फिर भेज दो चैट पे डाल दो। ठीक ठीक सर। चैट पे डाल देना, पीछे से सवाल बताने वो डॉक्टर प्रदीप शर्मा को। चैट पे डाल दिया सर, वो डाल दिया। हाँ डाल दिया, चैट पे फॉर्म डाल दिया गया है, आप लोग फॉर्म उसको क्लिक करेंगे, गूगल फॉर्म खुल जाएगा, उसमें भर सकते हैं। वैसे मैं इसको अभी उस पे भी डाल दूंगा ऑन द व्हाट्सएप मैसेज। अब सर क्वेश्चन आंसर के लिए खोल लेते हैं। क्वेश्चन आंसर के लिए बुलाओ, बुला लीजिए। चालू कराए क्वेश्चन? हाँ हाँ। डॉक्टर ईशान गुप्ता, आप लोग क्वेश्चन आंसर के लिए रेज हैंड कर सकते हैं, जो कि आपको उससे मिलना होगा मोर से।
किसी को नहीं समझ में आया तो पूछ सकता है, मैं अभी स्टार्ट कर रहा हूँ। ये ईशान गुप्ता अनम्यूट कर दिए गए हैं, क्वेश्चन पूछ सकते हैं अपना। मेरा सवाल ये है कि जैसे कि ओपीडी में कोई पेशेंट हमें दिखाएगा और उसको कोई सिम्टम्स नहीं है, तो हमें क्या उसका COVID-19 कराना जरूरी है, क्या करना चाहिए? सुन लीजिए, आपको जो पेशेंट है कोई भी आता है तो सबसे पहले स्क्रीनिंग उसका कराना है, ठीक है? स्क्रीनिंग हर पेशेंट का करना है, आपको कोई ना कोई ऐसा आदमी रखना पड़ेगा जो स्क्रीनिंग करे पेशेंट्स का। अगर स्क्रीनिंग में वो आपको दिख रहा है कि ये पेशेंट सस्पेक्टेड है तो उसको आपको एडवाइस करना होगा RT-PCR के लिए। अगर आपको लग रहा है कि आपने स्क्रीनिंग किया, स्क्रीनिंग में नहीं लग रहा है कोई सिम्टम नहीं है, तो ओपीडी में कराने की जैसी कोई जरूरत नहीं है। ओपीडी के हर पेशेंट के लिए आप डिस्टेंसिंग का याद रखिए कि 2 मीटर की दूरी से, कल भी यही बात हो रही थी बार बार, दो मीटर की डिस्टेंसिंग से आप उसके सारे जितना भी आपको वोकल बात करनी है वो कर लीजिए, और उसको एग्जामिन करने के लिए कम से कम टाइम में जल्दी जल्दी उसको एग्जामिन कर लीजिए, ठीक है सर? थैंक यू। ठीक है, और सारा रजिस्टर रिकॉर्ड मेंटेन करके रखिए, उसका पेशेंट का नाम, उसका मोबाइल नंबर, एड्रेस, पूरा डिटेल रखिए सभी पेशेंट का। भाव्या गुप्ता, भावना गुप्ता, डॉक्टर भावना गुप्ता, हेलो डॉक्टर भावना गुप्ता, अनम्यूट कर दिया है आपको। सर इज इट मी? हाँ यस डॉक्टर भावना गुप्ता, या गो एक्चुअली आई वांट टू आस्क, अगर मेरे पास कोई MTP कराने के लिए पेशेंट आता है जिसको कि डिस्चार्ज भी होना है, तो क्या मुझे उसका भी कोविड टेस्ट कराना होगा? देखिए, कोई भी, हमने बताया, कोई भी इमरजेंसी प्रोसीजर है तो पहली बात MTP ज्यादातर केसेस में इमरजेंसी प्रोसीजर नहीं होते। अगर किसी केस में मान लीजिए इमरजेंसी प्रोसीजर है MTP, तो आप उसका कराएंगी, पहले MTP मान लीजिए कर दिया आपने, RT-PCR का जांच देंगी। पहले सबसे पहले तो स्क्रीनिंग हर पेशेंट का करना ही है, स्क्रीनिंग के बाद ऑब्वियसली, है ना? और आप क्यों पेशेंट को एडमिट रखेंगे, MTP तो OT में होगा ना, लिवर रूम में, OPD में तो होगा नहीं, OT के अंदर ही होगा MTP। क्वेश्चन इनका ये है कि DNC जो है नॉर्मली डे केयर प्रोसीजर इसी तरीके से भी हो जाती है, तो क्या उसके लिए चेक कराना कंपलसरी है कि बिना चेक कराए किया जा सकता है? नहीं, देखिए उसमें आपको ज्यादा देर तक उसके कांटेक्ट में रहना होगा पेशेंट के। MTP नॉर्मली टेक हाफ एन आवर, आधा घंटा हो जाता है ना, आधा घंटे का टाइम लगता है, और पेशेंट तुरंत नहीं चला जाएगा MTP कराते ही, करके टेबल से तुरंत तो नहीं चला जाएगा, 2-3 घंटे कम से कम आपको रखना पड़ेगा उसे एटलीस्ट अपने यहाँ। हाँ जी, हाँ जी, है ना? तो इसके लिए आपको यही है कि एक तो आप सबसे पहले स्क्रीनिंग उसका कंपलसरी कर लें, जो है, और उसका जांच भी करा लें। अच्छा ठीक, हाँ जी, थैंक यू। डॉक्टर अतुल अग्रवाल, हाँ हेलो, हाँ जी बोलिए। हाँ सर, मैं ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ, आई वांटेड टू नो कि प्लास्टर लगाते समय हम लोग को क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए, एक्यूट इंजरी क्या है, फ्रैक्चर के केस, व्हाट शुड वी डू आफ्टर नॉर्मल स्क्रीनिंग? देखिए, चाहे ऑर्थोपेडिक का केस हो चाहे कोई भी केस हो, सबसे पहली चीज यह है कि अगर आपने किसी भी पेशेंट को 2 मीटर से कम दूरी पर उसके साथ आप 15 मिनट से ज्यादा आपने कार्य किया है, तो वो हो सकता है अगर कोविड पॉजिटिव हुआ तो आपको भी क्वारंटाइन करना पड़ेगा, समझे आप? तो इसलिए प्रॉपर स्क्रीनिंग कर लें, उनकी जांच करा लें, अगर कोई सस्पेक्टेड पेशेंट है तो हर हालत में उसकी जांच करा लें, और PPE किट पहन करके काम करें। ठीक है, हेलो, हाँ कुछ और बताना है तुम्हें डॉक्टर प्रदीप?
मैंने यही बताया कि अगर 2 मीटर से कम दूरी पर आपने 15 मिनट से अधिक समय तक काम किया है किसी पेशेंट के साथ, और इन केस वो पेशेंट बाद में भी पॉजिटिव निकल आता है विद इन 14 डेज, तो आपको और आपके स्टाफ को क्वारंटाइन करना पड़ेगा 14 डेज का। अतुल कोई और सवाल इसमें रह गया, कोई क्वेश्चन? नहीं बस यही पूछना था। पुनीत एंड रचिता सर, गुड आफ्टरनून सर। वेरी गुड आफ्टरनून, बोलिए सर। हम लोगों का ना इंडिविजुअल सेटअप है अलग अलग, तो सर इस मीटिंग में एक ही फॉर्म भरेंगे या अलग अलग भरेंगे सर? दोनों का होगा? दोनों डॉक्टर्स अलग अलग फॉर्म भर लीजिए तो दोनों डॉक्टर्स को सर्टिफिकेट अलग अलग मिल जाएगा। अच्छा, और सर ये एक ही मीटिंग में कवर हो जाएंगे ना? हाँ, दोनों लोग कवर हो जाएंगे, अगर 3-4 लोग होते तो वो भी कवर हो जाते। ओके थैंक यू सर। डॉक्टर सुबीर गुप्ता फिर से आ गए। डॉक्टर सुबीर गुप्ता कोई क्वेश्चन और रह गया आपका? डॉक्टर विजय गुप्ता। हेलो। हाँ डॉक्टर विजय गुप्ता पूछिए। हाँ, मैं ये जानना चाह रहा हूँ हम लोगों को ओपीडी के लिए या इमरजेंसी केसेस के लिए क्या क्या रिकॉर्ड अपने पास मेंटेन रखना है। देखिए, मैं अभी डॉक्टर साहब ने पूछा था तो ओपीडी में मैंने बताया आपको सारे पेशेंट्स का अपना नाम, मोबाइल नंबर, उनका एड्रेस सबका रखना है, और उनका जो स्क्रीनिंग कराएंगे आप सबका, तो अगर कोई भी सस्पेक्टेड पेशेंट है तो उसकी आपको इन्फॉर्मेशन भेजनी है। ठीक है और हॉस्पिटल को तो पूरा बता ही दिया मैंने आपको। ठीक है डॉक्टर विजय गुप्ता, और कोई क्वेश्चन? थैंक यू। डॉक्टर रोशन लाल। सर सुन नहीं पा रहे हैं। डॉक्टर विभांशु जैन। हाँ यस सर। सर मैं, मेरे 2 क्वेश्चन है। पहली चीज तो मैं ये पूछना चाह रही थी कि जैसे वी आर 4 डॉक्टर्स इन अवर हाउस, तो हम लोगों ने मीटिंग एक एक फोन पे अटेंड करी है, तो हम चारों लोग फॉर्म भर सकते हैं? हाँ, बाकियों को आप रिकॉर्डेड मीटिंग दिखा दीजिएगा, जो रिकॉर्डेड मीटिंग मैं डाल रहा हूँ IMA की वेबसाइट पे भी अवेलेबल है और उसका वीडियो भी आपको अवेलेबल हो जाएगा, तो आप अगर दोनों लोग सर्टिफाई कर देते हैं कि उन्होंने देखी है तो उस पे मिल जाएगा। ओके थैंक यू सर। एंड सर दूसरा क्वेश्चन ये है कि जैसे हमारे पास कोई डिलीवरी या सिजेरियन का पेशेंट आता है और यदि वो पेशेंट पॉजिटिव आता है बाद में, हम टेस्ट तो हर किसी का कराएंगे लेकिन यदि वो पेशेंट बाद में पॉजिटिव आता है तो उसके क्या प्रोटोकॉल्स होंगे? देखिए, अगर किसी के यहाँ भी चाहे डिलीवरी हो या कोई पेशेंट एडमिट हो हॉस्पिटल में, अगर कोई पेशेंट पॉजिटिव आ जाता है तो उसके आगे पीछे और दाएं बाएं के पेशेंट को हाई रिस्क पेशेंट माना जाएगा, उनका RT-PCR की जाँच कराई जाएगी और उनको जो है पॉजिटिव लगभग मानते हुए उनको जो है ट्रीट किया जाएगा। बाकी के पेशेंट लो रिस्क पेशेंट होंगे जो है उनसे सभी को अलग रखा जाएगा। अगर RT-PCR में वो लोग निगेटिव आ जाते हैं तो उनको क्वारंटाइन तो सभी को कराया जाएगा 14 दिन। अगर वो जो हाई रिस्क वाले पेशेंट थे अगर वो निगेटिव आ जाते हैं तो बाकी के RT-PCR कराने की जरूरत है, लेकिन अगर वो लोग पॉजिटिव आ जाते हैं तो उनके लिए भी सेम फॉर्मूला लागू हो जाएगा कि उनके आगे पीछे और दाएं बाएं के पेशेंट्स हाई रिस्क पेशेंट माने जाएंगे। okay. और स्टाफ को, पूरे स्टाफ को 14 दिन के लिए क्वारंटाइन करना होगा जिस जिसने वहां ड्यूटी की होगी। ठीक है सर। थैंक यू सर। हिमांशु, डॉक्टर हिमांशु यादव। यस सर। सर आई एम डॉक्टर हिमांशु यादव। बोलिए। आई एम अ कार्डियोलॉजिस्ट। मेरा सवाल ये है कि अगर ओपीडी में कोई पेशेंट आता है और उसको स्क्रीनिंग पर ही हम बाहर पकड़ लेते हैं कि इसको हाई ग्रेड फीवर है या खांसी है, और हम उसे 2 मीटर दूर से ही डिस्टेंस से बता देते हैं कि आप कोविड डेडिकेटेड जगह पर जाएं और अपना टेस्ट कराएं और अपना इलाज कराएं, तो क्या मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी उसमें बनेगी और मैं क्या क्वारंटाइन होऊंगा क्या उसमें?
नहीं, अगर आपने उसको एग्जामिन नहीं किया है, आपने 2 मीटर दूर से ही बता दिया, तो ऐसी कोई जरूरत नहीं है। मास्क लगा करके आप रहिए, ठीक है। पेशेंट को देखते समय मास्क जरूर लगा के रहें, वैसे भी मास्क लगा करके रहिए, घर पर जरूरत नहीं है, लेकिन घर से बाहर निकले तो मास्क लगा करके रहें। पेशेंट की जांच के लिए जरूर भेजिए, पेशेंट को आरटीपीसीआर की जांच कराने के लिए, आरटीपीसीआर कराने के लिए भेज दीजिए, उसको एडवाइस कर दीजिए या और इन्फॉर्मेशन भेज दीजिए यहाँ पर टीम ऑफिस में, उसका नाम, टेलीफोन नंबर, ये सब एड्रेस पूरा लिख के और उसको आप इन्फॉर्मेशन भेज दीजिए। कौशल, आपको क्वारंटाइन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डॉक्टर वीके कौशल, हिमांशु अभी तो मैं दोबारा टाइम देता हूँ, एक सेकंड में, एक सेकंड। डॉक्टर कौशल साहब का फोन आया। सर डॉक्टर कौशल, नॉर्मली ये रेज हैंड जो है अंदर से उठाया जाता है उसी में से, तो उससे पता चल जाता है, आप उठा नहीं पा रहे थे, फोन आया मेरे पास, तो मतलब आपको वीडियो कैमरे में नहीं, फोन मैंने हाथ उठाया। मेरा सवाल ये कि एक सिर्फ कंसल्टेशन चैम्बर के लिए इतनी सब फॉर्मेलिटीज पूरी करना बहुत मुश्किल है, तो अगर हम इन सब बातों को ध्यान में रखें और ये सब प्रोटोकॉल पूरे करें तो कंसल्टेशन चैम्बर चलाना तो बहुत ही मुश्किल काम है। तो मैं इसके ऊपर चाहूंगा कि आखिर क्या हुआ जा सकता है। सर ये सब आपकी सेफ्टी के लिए ही है, अगर आप स्क्रीनिंग नहीं करवाएंगे तो पता चला आप खुद ही इन्फेक्टेड हो जाएंगे और आपको जाना पड़ जाएगा, आपकी तो वैसे भी एज ज्यादा। मेरा कहना है कंसल्टेशन चैम्बर में ना तो कोई डिस्पोजल होता, कोई भी वेस्ट प्रोडक्ट नहीं होता, तो वहां पे क्या ये सब जरूरी है कि हम एक ब्लैक, एक येलो, एक रेड कलर नहीं है सर। कंसल्टेशन चैम्बर हॉस्पिटल के लिए, ये जो मैंने जो बिन्स बताए हैं ये हॉस्पिटल के लिए बताए हैं, कंसल्टेशन चैम्बर के लिए। सर आप कंसल्टेशन चैम्बर वाला अभी शुरुआत करी नहीं है वो टीचिंग की, अभी ये नर्सिंग होम एस्टेब्लिशमेंट के लिए अभी हम ट्रेनिंग दे रहे हैं उनको, जो ट्रेनिंग हमारा पार्ट है वो हॉस्पिटल वालों के लिए है। अच्छा, I see, I never knew it. Thank you. Sorry for the interruption. कोई बात नहीं है। हिमांशु तुम्हारा कुछ सवाल रह गया था तो पूछ लो, डॉक्टर कौशल साहब पूछ रहे थे इसलिए उसको थोड़ा रोक दिया था। हिमांशु नहीं सर, मैं बस ये पूछना चाहता हूँ कि क्या मुझे इस ये बर्डन ऑफ प्रूफ मेरे ऊपर रहेगा कि मैंने पेशेंट को 2 मीटर दूर से देखा और मैंने उसको सीधे भेज दिया कोविड हॉस्पिटल के पास। आप ये मान के चलो जब तक हम लोग हैं ईमानदार, डॉक्टर प्रदीप एक सेकंड, हम लोग ईमानदार हैं और ईमानदारी से जो बात कहेंगे वो मानी जाएगी, इसीलिए हॉस्पिटल की कमेटी बनाई गई थी। देखिए हॉस्पिटल में आपको अपनी खुद ध्यान रखनी होगी, आप अगर आपने किसी पेशेंट को एग्जामिन नहीं किया है अपने चैम्बर में, लेकिन अगर आपको लग रहा है कि ये पेशेंट सिम्टोमेटिक है तो उसको इमिजिएटली आप एडवाइस कर दीजिए कि भाई वो जांच कराए अपनी, ठीक है। आपने कहा आप देख नहीं रहे उसको, लेकिन अगर आपने देखा है और 2 मीटर से कम दूरी पर देखा है, 15 मिनट से ज्यादा टाइम दिया है, देन यू हैव टू गो फॉर योर आरटीपीसीआर, ठीक है। और आपको क्वारंटाइन भी करना पड़ेगा ऐसी स्थिति में। अच्छा, अब हम लोग आ रहे हैं डॉक्टर राघवेंद्र नाथ। हाँ हेलो, जी हाँ बोलिए। हेलो, हाँ बोलिए। हाँ नहीं, वैसे तो मेरा तो कंसल्टेशन चैम्बर ही है, पर फिर भी एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है जो हॉस्पिटल में भी उठेगा, बच्चे आते हैं तो उनके साथ एक अटेंडेंट आता ही है, तो हमारे केस में तो बच्चे के साथ अटेंडेंट की भी स्क्रीनिंग बहुत जरूरी है, और अगर जो बच्चा आता है उसके साथ अटेंडेंट की स्क्रीनिंग जरूरी है। हालांकि हमने तो यही सोचा है कि आगे एक ही अटेंडेंट अंदर अलाउ करेंगे या जो भी हो, और वैक्सीनेशन ही प्रायोरिटी रहेगा इस समय, तो वैक्सीनेशन में भी 2-4 मिनट का कांटेक्ट टाइम तो रहेगा, तो वो लो रिस्क में ही आएगा। नहीं, जैसे मैंने बताया कि आप पहले स्क्रीनिंग करा लीजिए। नहीं, वैक्सीनेशन 2 मीटर दूर से तो नहीं हो पाएगा ना बच्चे का, 2 मीटर दूर से नहीं हो पाएगा, स्क्रीनिंग करा लीजिए। स्क्रीनिंग तो मान लीजिए है बच्चे, देखिए जो छोटा बच्चा होगा, ज्यादा छोटा बच्चा होगा, अगर गोद का बच्चा है तो उसको इन्फेक्शन पेरेंट्स से या घर वालों से ही लगेगा, वैक्सीनेशन वो तो जाएगा नहीं दौड़ करके। मान लीजिए बच्चा ठीक है एफेब्राइल है, पर बच्चे के जो साथ जो अटेंडेंट है वो तो इतना स्मार्ट है, पैरासिटामोल खा के आ रहा है, उसको उस समय फीवर नहीं है, हम उस समय फीवर ही तो देख सकते हैं और हिस्ट्री पूछ सकते हैं, ये मानते हुए कि जो भी वो बोल रहा है सच बोल रहा है। नहीं, वो तो देखिए ऐसा है कि पेशेंट बताएगा तभी आप पूछ पाएंगे, तो मैं यही तो कह रहा हूँ, टैबलेट खा के आ गया तो आप नहीं, बच्चे का तो वो बता देगा फीवर है कि नहीं है, अपना नहीं बताएगा।
नहीं तो ये देखिए अब ये तो ईमानदारियों पे भी बैठा होगा ना सब। हाँ ईमानदारी पे रहने दो। सुनिए अब अगर कोई चीज नहीं बताएगा तो सर कैसे बता देंगे। आप सुनिए, आपको अपना पर्सनल प्रोटेक्शन ध्यान रखना है, मेन चीज ये है ना क्लिनिक में। बस मैं तो कहता हूँ कि ये काम भी हम गॉगल्स और फेस शील्ड और N95 और एप्रन और शू कवर और ग्लव्स पहन के कर लें। ऐसा है, पीपीई किट पहन करके तो ओपीडी नहीं कर पाएंगे पूरे टाइम। सीधी सी बात है, तो पीपीई किट पहनना है इसीलिए क्योंकि आगे कंसर्न ये उठेगा सर। और इतनी पीपीई किट अवेलेबल भी नहीं है, पीपी किट हर आदमी वैसे हर लेवल की पीपी किट अलग अलग डिफाइन किया है ICMR ने। हम लोग भी यही रिकमेंड करते हैं केवल उतना ही करें जितना जरूरी है। बस ओवर करना भी गलत है, ओवर करना भी गलत है, अंडर करना भी गलत है। पूरा पूरा पहनना जरूरी नहीं है, N95 मास्क और ग्लव्स। और दूसरी चीज ये कि कुछ चीजें हम लोगों को, हम सब लोगों को ईमानदार रह के करनी है उन चीजों के लिए जिसमें हम लोग ईमानदार नहीं है। हम समझे कि CMO वहां से सपना लगे आएगा और पकड़ के बैठ जाएगा, हमें तो कहां से पकड़ लेगा। इन्फेक्शन हम लोगों को खुद ही होना है, हम लोग उसको बचा के रखने की कोशिश। तो हमें अपने आप ही सब हमें बचना है और सोसाइटी को बचाना है। बिल्कुल ठीक है, थैंक यू डॉक्टर राघवेंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन डॉक्टर विशाल गुप्ता। डॉक्टर विशाल कुमार गुप्ता, डॉक्टर विशाल कुमार गुप्ता, डॉक्टर हेमंत कुमार बंसल, सर हेमंत बंसल नमस्कार सर। नमस्कार नमस्कार सर। सर अगर कोई पेशेंट सर एडमिट होता है इमरजेंसी में लाइक अक्यूट अब्डोमन या इमरजेंसी में पर लीकिंग वजाइना करके एडमिट होता है इमरजेंसी में, उसको रेड जोन में भर्ती किया जाता है, उसके बाद उस समय तो इमरजेंसी में उनको हमने कंसेंट लेके कर दिया था, उनको ऑपरेट कर लिया मान लीजिए, लेकिन उसके बाद अगर अटेंडेंट पेशेंट खुद रिफ्यूज करता है कि सर मेरी ना कोई हिस्ट्री है ना मेरे को, मुझे कोविड नहीं करवाना एंड आई विल नॉट गो फॉर कोविड, बिकॉज हमें कोविड करने से पहले भी पेशेंट की कंसेंट फॉर्म लेनी पड़ती है सर, उस सिनेरियो में क्या करना चाहिए सर? नहीं ये तो आप आते ही पेशेंट को बता दें कि भाई आप पेशेंट एडमिट रहेंगे तो आप जांच करा लेंगे, और वो रिफ्यूज करता तो अगर वो रिफ्यूज करता। क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन ये है अगर कोई पेशेंट, सुनिए उसका फीस अपने जो उसकी जांच की फीस है वो आप प्रोसीजर की फीस में ऐड करके बता दें पहले ही। नहीं अगर पैसा लगेगा डॉक्टर प्रदीप का क्वेश्चन है 4,500 रुपए लगता है प्राइवेट में जांच में। नहीं पैसे की तो अब हम लोगों ने सिस्टम जो बन के तैयार हुआ है वो सरकार करा रही है टेस्ट, वो फ्री हो रहे हैं। क्वेश्चन प्लेन एंड सिंपल ये है इफ एनी पेशेंट रिफ्यूज टू गेट टेस्ट फॉर कोविड, जैसे HIV टेस्ट के लिए टेस्ट कराने को तैयार नहीं है, ऐसे ही सिमिलरली अगर कोई पेशेंट कहता है मुझे कोविड टेस्ट कराना ही नहीं है तुम चाहे जो कुछ कर लो, तो क्या इट इज अ कंपल्शन और It can be waived off. This is the question. अगर कोई पेशेंट सिम्टोमेटिक है, सुनिए, अगर कोई पेशेंट सिम्टोमेटिक है तो उसके लिए कंपल्सन है। नहीं यहाँ पे तो, यहाँ पे तो, यहाँ पे तो जितने कंपल्सिव है जांच कराना, ठीक है यहाँ पे तो इन्फॉर्म कर देंगे तो गवर्नमेंट सेक्टर से जाकर के उसकी जांच करी जाएगी चाहे वो घर चला जाए। यहाँ पे तो पेशेंट सारे के सारे इमरजेंसी में भी एडमिट होने वाले देखे जा रहे हैं, तो क्या इमरजेंसी पेशेंट रिफ्यूज कर सकता है टेस्ट या रिफ्यूज नहीं कर सकता, ये क्वेश्चन। नहीं देखिए अगर वो ट्रीटमेंट कराने आ रहा है, पहले आप उसको लिखवा रहे हैं कि COVID-19 का टेस्ट कराना होगा और वो अपना सहमति पत्र दे रहा है ना पहले ही। नहीं अगर नहीं दे रहा है, उसने मना कर दिया मैं टेस्ट नहीं कराऊंगा, तो इमरजेंसी में क्या उसको निकाल के बाहर खड़ा कर दिया जाएगा या उसका इलाज किया जाएगा? नहीं इलाज तो करा जाएगा, इलाज किया जाएगा, मतलब प्लेन एंड सिंपल ये है कि अगर आपके पास कोई केस ऐसा आता है जिसमें कि वो टेस्ट कराने से मना करता है, इमरजेंसी ट्रीटमेंट आप रेड जोन में रख के करिए और गवर्नमेंट को इन्फॉर्म कर दीजिए कि दिस पेशेंट इज नॉट एग्रीइंग फॉर टेस्ट, बाकी जिम्मेदारी CMO की रहेगी। अगर सिम्टोमेटिक है तो डॉक्टर साहब जरूर याद रखिएगा तो तुरंत इन्फॉर्म कर दीजिएगा। अगर कोई सिम्टोमेटिक है पेशेंट तो भूल से भी उसको छोड़िएगा मत, उसका इन्फॉर्मेशन जरूर दीजिएगा। ठीक डॉक्टर मुकेश चंद्रा, डॉक्टर साहब कुछ कहना चाह रहे हैं, सुन लें उनकी। कौन डॉक्टर हेमंत बंसल? हेमंत कुछ बोल रहे हो?
नहीं सर मैं डन, जवाब मिल गया, थैंक यू सर, थैंक यू सर। डॉक्टर मुकेश चंद्रा। नमस्कार सर। नमस्कार डॉक्टर साहब, बहुत ही मैंने पूरा ढाई घंटे इसको देखा, इट वॉज वेरी वेरी इंफॉर्मेटिव एंड एजुकेटिव। बस मेरा क्वेश्चन कुछ पार्ट तो आपने आंसर कर दिया है डॉक्टर कौशल के थ्रू। मैं सिर्फ ओपी अभी मैंने करी नहीं है, डेढ़ महीने से कोई मरीज नहीं देखा है, और मैं बाहर मैंने स्क्रीनिंग एरिया बना के स्टाफ को प्रॉपर इंस्ट्रक्शंस देकर और वार्ड अपने एंट्री पॉइंट और वेटिंग रूम को डिसइंफेक्ट करके साथ में पेशेंट को अगर मैंने सोशल डिस्टेंस एग्जामिन किया और बेस्ड मैनेजमेंट का इंतजाम कर दिया, तो कोई स्पेशल परमिशन या सर्टिफिकेट की जरूरत है या मैं अपनी ओपीडी स्टार्ट कर सकता हूँ? सर आप अपना बस इसमें आपका अटेंडेंस आ जाएगा और आप जी ओपीडी स्टार्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। गाइडलाइन फॉलो करते हुए जो आपके यहाँ जो पेशेंट आएंगे उनको 2 मीटर का डिस्टेंसिंग का थोड़ा ध्यान रखिएगा, जहाँ पर बैठेंगे वो एक साथ बहुत ज्यादा पेशेंट मत कॉल करिएगा, इकट्ठे भीड़ ना हो। बिल्कुल नहीं, मैं अपॉइंटमेंट बुलाऊंगा। हाँ अपॉइंटमेंट के आधार पर ही ज्यादातर आए लोग, तो वो ज्यादा गैदरिंग एक साथ ना हो जाए, क्योंकि मुझे मालूम है आपके यहाँ पेशेंट बहुत आते हैं, तो सर ज्यादा गैदरिंग इकट्ठी ना हो जाए। थैंक यू डॉक्टर मुकेश चंद्रा, एनी अदर क्वेश्चन? हाँ सर आप ओपीडी कर सकते हैं। आप पूछिए पूछिए। मेरी वाइफ भी साथ में प्रैक्टिस करती है ओकेजनली, तो हम दोनों को क्या सर्टिफिकेट दो इसके बेसिस पर अलग? मैंने इस सवाल का जवाब दिया था सर, अलग अलग मिलेंगे, दोनों को अलग मिलेंगे। जी हाँ, तो मैं जो अभी फॉर्म आएगा वो भर दें तो हम दोनों अलग अलग भर दीजिएगा, दोनों अलग। जी सर दोनों लोग आप लोग फॉर्म भर दीजिए। थैंक यू। आप स्टार्ट कर सकते हैं सर, आप कल से शुरू कर सकते हैं। डॉक्टर मनोज चतुर्वेदी। भाई साहब हेलो, तो साहब सवाल पूछो पूछो। हेलो हाँ बोलिए। कैन यू हियर मी? प्रोटेक्शन थोड़ा सा ईएनटी ऑप्थाल्मिक्स वालों के लिए ज्यादा है, आईसीएमआर की क्लासिफिकेशन में भी ज्यादा दिया हुआ है, वो जैसे ही तुम देखोगे तुम्हें समझ में आ जाएगा की ऑर्थोपेडिक्स वालों से ज्यादा हाथ अपना मुंह बचाने की जिम्मेदारी तुम लोगों की ज्यादा है। नहीं तो पेशेंट देखना ही नहीं देखना हमको, सबका लेकिन आप अपना प्रोटेक्शन रखते हुए करिए, है ना, पीपी किट पहन करके करिए, जो पीपी किट जिस टाइम जो चीज रिक्वायर्ड है आपके पर्सनल उसको जरूर वियर करें। थ्रॉट ऑन रूल एग्जामिन कर सकते हैं, मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं उसमें। डॉक्टर ममता गोयल। हेलो डॉक्टर ममता गोयल। हेलो जी पूछिए। हेलो हेलो बोलिए। एक मिनट जस्ट अ मिनट, आपकी आवाज आ रही है? बोलिए। हाँ आ रही है आवाज? हाँ बिल्कुल आ रही है, बोलिए आप। हाँ मैं ममता गोयल का हस्बैंड बोल रहा हूँ, डॉक्टर सरद अग्रवाल, मैं ईएनटी से हूँ। वैसे तो मेरा क्वेश्चन डॉक्टर मनोज चतुर्वेदी ने पूछ लिया है, अब ये मानिए 2 मीटर से तो हम लोग देख नहीं सकते हैं, हमको तो गला और नाक देखना ही पड़ेगा। तो हमने बता दिया ना, वही बात हो गई ना सेम। और दूसरा क्वेश्चन मेरा ये है, जैसे आपने ओपीडी में भी ग्लव्स पहनना है क्या? ग्लव्स और सैनिटाइजेशन दो चीजें हैं। सैनिटाइजेशन का मतलब ये भी है कि अगर आप हाथ लगातार धो लेते हैं हर पेशेंट के बीच में, अब चाहे वो अल्कोहल से चाहे वाटर सोप से, आपने उसको पूरा मेंटेन हाइजीन कर ली तो कोई परेशानी नहीं है। आप ग्लव्स पहनते हैं कि नहीं पहनते, लेकिन एक ग्लव्स पहन के उसी ग्लव्स से दूसरा पेशेंट अगर एग्जामिन करते हैं तो वो गलत माना जाएगा, अनलेस अंटिल उसका सैनिटाइजेशन करते हैं। पेशेंट एग्जामिन अगर आप कर रहे हैं ग्लव्स पहन के, हर पेशेंट के बाद बदलना पड़ेगा ना, तो आइडिया हैंड वॉशिंग फैसिलिटी से कर सकते हैं, हैंड वॉशिंग और अपनी केमिकल सैनिटाइजेशन से। बिल्कुल, अगर आप सुनिए मेरी बात सुन लीजिए, अगर आप हैंड वॉशिंग हर पेशेंट को देखने की बात कर लेते हैं तो आपको ग्लव्स पहनने की जरूरत नहीं है, अगर आप ग्लव्स पहनते हैं तो आपको हर बार ग्लव्स को चेंज करना होगा हर पेशेंट के लिए अलग। और दूसरा क्वेश्चन ये है कि फेस शील्ड की बजाय हम जीरो नंबर का अगर
गॉगल्स यूज करते हैं, स्पेक यूज करते हैं, वो ज्यादा बेटर नहीं है कैप के संग? तो फेस शील्ड तो बहुत जल्दी धुंधली हो जाती है। नहीं, इसमें आपके लिए दोनों डबल प्रोटेक्शन दिया गया है ना, आप इसको देखेंगे तो उसमें गॉगल के साथ भी प्रोटेक्शन है फेस शील्ड का। तो एक बार वो आईसीएमआर की गाइडलाइन है, उसको आप पीएनटी के साथ गॉगल के ऊपर भी लगा सकते हैं आप। नहीं, फेस प्रॉब्लम ये आ रही है कि वो मतलब फॉग हो जाता है, देखने में दिक्कत है। देखिए, जब हो जाता है, सुनिए आप, जब आपने अपना मास्क अच्छी तरह नहीं किया हो, मास्क को अगर आपने टाइटली लगाया है यहाँ से, तो लीक नहीं कर रही है, तब फॉग नहीं होगा। नहीं, अगर अगर होता भी है तो आपको कुछ ना कुछ बदलना पड़ेगा, चेंज करनी पड़ेगी। आप एक ही को लेके 6 साल थोड़ा चला देंगे, तो इसको अपने हिसाब से मॉडिफिकेशन थोड़ा बहुत तो करना पड़ेगा। ठीक है, मैं नहीं, फेस शील्ड को भी आपको सैनिटाइज तो करना ही होगा। डॉक्टर रविंद्र चाहर जी सर, मेरा क्वेश्चन वही है जो डॉक्टर हिमांशु यादव ने पूछा था। हेलो, हाँ बोलिए। हाँ, जैसे कि हमारे पास कोई पेशेंट आता है और हमारा कंपाउंडर या जो भी अटेंडेंट रहता है हमारे पास, वो 2 मीटर दूर से ही उसे पूछ लेता है, वो कहता है कि समझे फीवर है, कफ है, वो है, तो क्या हम उसको सीधे मेडिकल कॉलेज या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल के लिए भेज सकते हैं बिना कोई पर्चा बनाए हुए? नहीं, आप भेजेंगे तो आप इमरजेंसी की बात कर रहे हैं या नॉन इमरजेंसी की बात कर रहे हैं? नॉन इमरजेंसी में तो आप कहीं पे भी भेज सकते हैं। कंसल्टेशन चैम्बर, सिंपल कंसल्टेशन चैम्बर, तो उसको आप कहीं भेज दीजिए। इमरजेंसी को आप रिफ्यूज नहीं कर सकते, बस इतना डॉक्टर्स के हिसाब से तय रखें। नहीं, उस पेशेंट को हम वर्बल कह के भेज सकते हैं कि क्या पर्चा बनाना पड़ेगा उसका? नहीं, अगर देखिए, पहली बात यह है कि अगर कोई पेशेंट आपके यहाँ आया है स्क्रीनिंग में, आपको लग रहा है कि ये सस्पेक्टेड है, तो आपको उसका नोट करना होगा पूरा रेफरेंस। नहीं, मान लो 2 मीटर दूर से ही वो पूछ लेता है कि डॉक्टर चार, एक सेकंड पूछ करके आप पूछ करके चार उसकी सूचना भेज दी। एक सेकंड डॉक्टर प्रदीप, ये सवाल ये है कि हमने बाहर लगा दिया अपना स्क्रीनिंग सेक्शन, स्क्रीनिंग सेक्शन पे पेशेंट बाहर आया, उसका चेक किया, वो अगर अलाउएबल नहीं है अंदर आने के लिए टेम्परेचर, तो बाहर ही से बाहर क्लर्क कंपाउंडर ने भेज दिया जो स्क्रीनिंग कंपाउंडर है, उस केस में तो प्रिस्क्रिप्शन भी नहीं बना, एडमिशन भी नहीं हुआ, कोई नाम भी नहीं लिखा गया, पर्चे पे भी नाम नहीं लिखा गया। जी सर, उस केस के लिए मेरे हिसाब से तो वो बाहर से बाहर जा रहा है, तो उसको कुछ भी बनाने की जरूरत है ही नहीं। नहीं, देखिए, ये हम लोगों की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है, सामाजिक जिम्मेदारी भी है, सस्पेक्टेड पेशेंट है, तो हो सकता है कोविड का हो, तो उसकी इन्फॉर्मेशन देना एक जिम्मेदारी बनती है, तो उसके रिकॉर्ड जो है उसकी इन्फॉर्मेशन भेज दें। नहीं तो चाहे वो आपका फॉर्म वही उसी के हाथ ही आप भेज दीजिए। इन्फॉर्मेशन कहाँ भेजा जाएगी? इन्फॉर्मेशन आप जिला अस्पताल भेज दें। ये कैसे भेजेंगे जिला अस्पताल? ठीक है, दूसरा सवाल मेरा यह है सर कि जैसे हम पेशेंट एग्जामिन करते हैं चेंबर में और ग्लव्स पहन के करते हैं, मान लो ग्लव्स नहीं पहनते हैं और हर पेशेंट के बाद हैंड वॉश करते हैं, तो फिर तो कोई प्रॉब्लम है ही नहीं। मान लो हैंड वॉश की जगह हम हैंड रब करें तब भी काम चलेगा? हाँ, हैंड रब अगर आप करते हैं, अगर आपके हाथ साफ हैं बिल्कुल, आपने कोई प्रोसीजर नहीं किया, किसी तरह से कोई गंदगी नहीं लगी आपके हाथ में, तो आप हैंड रब कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हैंड सैनिटाइजर 70% आइसोप्रोपाइल अल्कोहल वाला ही होना चाहिए। ठीक है, दूसरा मेरा यह है सर कि मान लो हम ग्लव्स पहन के पेशेंट को एग्जामिन करते हैं, तो ग्लव्स को भी तो हम रब कर सकते हैं बार बार हर पेशेंट के बाद? हाँ, ग्लव्स नहीं, ग्लव्स को आप रब कर सकते हैं, सैनिटाइजर से आप कर सकते हैं, लेकिन बेटर यही है कि ग्लव्स को उतार दें। डॉक्टर रवि चार, इसके बारे में तो बड़ा वैसा डिस्कशन है, चलो इसको छोड़ देते हैं अभी इस क्वेश्चन। थैंक यू। ग्लव्स को करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? नहीं, कर सकते हैं, ग्लव्स को भी खैर कर सकते हैं आप प्रॉपरली, लेकिन करना चाहिए, आपके जो पूरे स्टेप्स है वो होना चाहिए, जो है सैनिटाइजर की मात्रा प्रॉपर लेनी चाहिए, ये नहीं है कि थोड़ा सा सैनिटाइजर ले लिया, हाथ में हल्का सा लगाया यूं और बस कर लिया। डॉक्टर प्रदीप गुप्ता, डॉक्टर पीके गुप्ता, डॉक्टर अमृत गोयल, अमित गोयल। या सर, माय क्वेश्चन इज,
Do I have to wear PP kit in my consultation chamber all the time, or just simple N95 mask, face shield, that's all? किस ब्रांच से हो आप? सर MD मेडिसिन एंड डायबिटोलॉजिस्ट. तो आप तो वैसे ही 2 मीटर से दूर से देखते हो क्या अंतर पड़ रहा है? सर लेकिन अगर पेशेंट को चेस्ट प्रॉब्लम है तो स्टेथोस्कोप लगाना पड़ेगा उन दैट केस. अरे तो पीपीई किट देखिए, पीपीई किट के तमाम सारे पार्ट हैं, आपको पूरा पीपीई किट नहीं पहनना है ओपीडी में. जी जी सर, ओपीडी में आपको पूरा पीपीई किट नहीं पहनना है. अभी तो कई बार लोग पूछ चुके हैं इस बात को. N95 मास्क आप लगा लीजिए जी, ठीक है विशाल जी सर, पर्याप्त है आपके लिए. स्टेथोस्कोप को अगर यूज करते हैं, सुन लीजिए एक मिनट, स्टेथोस्कोप को अगर आप यूज करते हैं तो हर पेशेंट के बाद आपको स्टेथोस्कोप को सैनिटाइजर से अच्छी तरह साफ करना बहुत जरूरी है. गगन बंसल. गुड आफ्टरनून सर, रेस्पिरेटरी ओपीडी में जहाँ हमारे एस्मा के और ट्यूबरक्लोसिस के फॉलो अप पेशेंट्स आते हैं, उनकी मेन कंप्लेंट्स ही फीवर, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस और कॉफ है. गेट के बाहर से हमने उन्हें स्क्रीन करा जैसे आपने बोला, ये कंप्लेंट्स आई, उनको हमने कोविड कराने के लिए बोला. पहले तो हमें देखते नहीं, देखिए एस्टिमेटिक पेशेंट अगर सीरियस पेशेंट है तो आप कोविड कैसे करा लेंगे पहले? नहीं नहीं, वॉक इन ओपीडी की बात हो रही है. पेशेंट मान लीजिए इसमें ऑक्सीजन की जरूरत है. नहीं डॉक्टर प्रदीप, ये ओपीडी की बात कर रही है. ओपीडी में ये इनका कहना ये है कि इनके सारे चेस्ट वाले पेशेंट्स, सभी के सभी पेशेंट्स में रेस्पिरेटरी सिम्टम्स तो है ही है, तो क्या ऑल पेशेंट्स नीड टू बी अंडरगॉन फॉर कोविड टेस्टिंग? ये क्वेश्चन है ना डॉक्टर, आपका क्वेश्चन डॉक्टर बंसल गगन, यही क्वेश्चन आप पूछना चाह रही है ना? सुन लीजिए, इसमें अगर वो पेशेंट आपका नोन है, पहले से आपका इलाज चल रहा है, उसको आपको पता है कि उसकी पोजीशन क्या थी पहले से, अगर वो पहले से ही वो काफी पहले से अस्थमेटिक है, उसकी प्रॉब्लम जो आपको सब मालूम है अच्छी तरह से, और फीवर तो अस्थमा में नहीं होता, अस्थमा फीवर का तो नहीं होता है, ऐसा जरूरी नहीं है, लेकिन अगर फीवर है एस्मा में तो ज्यादातर नहीं आती, कुछ कुछ में आती, लेकिन ट्यूबरक्लोसिस के तो काफी पेशेंट्स में, जैसे अब 2-2 महीने डॉक्टर बंसल, एक सेकंड डॉक्टर बंसल, जैसे आपको भी पता है इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स में कोरोना पॉजिटिव बहुत ज्यादा निकल रहा है, सब जगह पॉजिटिव आता जाता है. हाँ, आप अगर ये पूछना चाह रहे हैं कि आप अपनी प्रोटेक्शन को कितना रखें या कितना नहीं रखें, this for the chest physician there is a different PPE altogether. ठीक है, अगर आप उस PPE के साथ आप देखना चाहते हैं पेशेंट को, तो पेशेंट देखने के लिए कोई रोक नहीं है. सैनिटाइजेशन ऑफ द स्टेथोस्कोप, आपका अगर नेबुलाइजर यूज होता है तो नेबुलाइजर का जो यूज कर रहे हैं उसको चेंज करना, ये सब चीजें आप लोगों ने अपने आप डिफाइन करी, इसको मतलब मॉडिफाई करने की जिम्मेदारी तो आप लोगों की है, पल्मोनोलॉजिस्ट की, कैसे करना है, क्या चेंज होना है, क्या नहीं होना है. अब उसमें ट्यूबरक्लोसिस में टेम्परेचर होता है नहीं होता है, उसमें अस्थमा में होता है कि नहीं होता है, ये तो आप लोग डिसाइड कर दीजिए उसके साथ. अस्थमा में नहीं होता है, ट्यूबरक्लोसिस में होता है, अस्थमा में कहां होता है? अरे किसी में होता है नहीं होता है बहुत अंतर नहीं पड़ता है, नहीं होता है. अस्थमा में ऑटोमेटिक पेशेंट को कहां होता है? हो जाता है सर, जब सेकेंडरी इन्फेक्शन हो जाता है अस्थमा वाले पेशेंट में तो नो प्रॉब्लम. डॉक्टर गगन बंसल, डॉक्टर गगन बंसल, वी आर नॉट डिस्कसिंग द इटियोलॉजी एंड पैथोलॉजी ऑफ फीवर. हम लोगों का काम यह है कि आप कितना डिस्टेंस मेंटेन करेंगे, और यह आपके केस में बिल्कुल जाहिर है कि 80% ऑफ द केसेस में ओवरलैपिंग होगी इन बिटवीन द सारी सिम्टम्स एंड द रेस्पिरेटरी सिम्टम्स. उनमें देखिए आप कोशिश यही करिए कि उनकी जांच हो जाए. नहीं नहीं, जांच तो कराते हैं, जांच कराने नहीं, ओपीडी में भगाना तो नहीं है, ये पूछ रहे हैं. ओपीडी में भगाना नहीं है, उनसे कह दीजिए कि जांच करा करके आ जाएं, अगर कोई सीरियस पेशेंट है तो उसको तो एडमिट करना पड़ेगा आपको. मतलब आप जो भी काम कर रहे हैं रेड जोन के एरिया में काम कर रहे हैं डॉक्टर गगन बंसल, और उसको उसी तरीके से मेंटेन करना है. आप लोगों के लिए स्पेशल पीपीई डिजाइंड है सारी की सारी, तो उसको आप टेकअप कर लीजिए और उससे काम चलेगा. थैंक यू गगन, और थोड़ा मॉडिफिकेशन चाहिए तो पल्मोनोलॉजिस्ट वाले ग्रुप में आप मॉडिफाई करा दीजिए, वही मान लिया जाएगा. ठीक, थैंक यू.
डॉक्टर सुवीर गुप्ता, फिर से सुवीर तुमने दोबारा सवाल पूछ लिया। सर मेरा पहला क्वेश्चन ये अभी तो पूरा नहीं हो पाया सर। अच्छा पूछो पूछो जल्दी पूछो। सर मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि कोई अगर पेशेंट आता है ओपीडी में और उसका ईसीजी करना है हमको, तो ईसीजी करने के प्रोटोकॉल क्या है? वी हैव टू वियर पीपीई किट इन एवरी पेशेंट? एक ही पीपीई किट से सारे ईसीजी कर सकते हैं सर? क्या प्रोटोकॉल है सर इसके? देखिए आप पीपीई किट पहनने का कोई हर पेशेंट नहीं है, है ना? पूरा पीपीई किट पहने स्क्रीनिंग करा लीजिए उसका जो है। इस वो स्क्रीनिंग में पेशेंट थोड़ा सा हाई, मतलब उसको थोड़ी सी स्क्रीनिंग में पॉजिटिव आ रहा है पेशेंट, आप पॉजिटिव आ रहा है तो फिर आपको फुल पीपीई पहनना पड़ेगा, कंपलसरी है। और सुनिए सर, पूरी तरह से आपको पीपीई किट पहनना पड़ेगा सारा, और उसको रेड जोन में रखते हुए आपको सारा ट्रीटमेंट करना पड़ेगा, उसका आरटीपीसीआर करवाना पड़ेगा। अगर वो पॉजिटिव आ जाता है तो आपको भी क्वारंटाइन करना पड़ेगा। अब इशू सर ये है कि जो पेशेंट आता है सर, ईसीजी की ईसीजी 200-300 रुपए का होता है, और पेशेंट अब जो पीपी किट वगैरह जो होगी ये कौन लेकर आएगा? पेशेंट लेकर आएगा कि हम प्रोवाइड करेंगे? सवाल तो ऐसे पूछ रहे हो, सीएमओ साहब की तरफ से तो सरकार देगी। अब प्राइवेट प्रैक्टिशनर की तरीके से अगर सवाल पूछ रहे हो तो डिसाइड करो कैसे प्लान करना है, हाउ टू प्लान द प्रैक्टिस। ये प्रैक्टिस का प्लान जो है सीएमओ थोड़ा बता पाएंगे। तो दूसरी बात यह है कि अगर कोई नॉन जिसका हाई रिस्क नहीं, आप पहले से ही कह दीजिए ना कि वो आए आपके पास आरटीपीसीआर की जांच करा ले, अगर वो स्क्रीनिंग में पॉजिटिव आ रहा है तो ये जांच करा लो। एंजाइना में पेशेंट आ रहा है तो उसको आरटीपीसीआर पे थोड़ा बजाएगा, नहीं तो उसको तो डील करना पड़ेगा सर। हाँ हमें ये मान के चलना है कि हर पेशेंट को COVID-19 पॉजिटिव है, हमें ये मान के चलना है। हाँ सस्पेक्टेड। और ईसीजी में क्या होता है, ईसीजी में बहुत क्लोजली पेशेंट की लीड लगानी होती है, चेस्ट में लीड लगानी होती है, उसमें सर हम बिना अगर पीपी किट के अगर लगाएंगे तो चाहे चांस ऑफ इन्फेक्शन है। ठीक बात है, तो तुम उसको मैनेज करोगे ना, तो पीपी किट पहन के जो तुम्हारा कंपाउंडर लगाने जाएगा उससे कह दो कि पीपी किट पहने रहे, और तुम्हें तो केवल उसका वो निकाल के स्ट्रिप निकाल के लाके दिखाएगा। तो जो जो पर्सन ईसीजी रूम वाला है वो बार बार बाहर निकल के ना आए, यही करके रखोगे। मतलब एक ही पीपीपी किट से 10 ईसीजी कर सकता है ना, वो कोई इशू तो नहीं है ना उसमें? हाँ नॉर्मली नहीं है, अनलेस अंटिल नहीं। देखिए सुनिए जी जी, अगर एक ही उस पीपी किट को पहन करके वो एक पेशेंट को कर रहा है और दूसरे पेशेंट को उसने बिना डिसइंफेक्शन करे हुए कर दिया, नहीं नहीं किया, और वही पीपी किट पहन करके उसने दूसरे को कर दिया, पहला वाला पेशेंट पॉजिटिव था, तो जितने पेशेंट को देखेगा सबको पॉजिटिव करता जाएगा। एक सेकेंड, तो कंफ्यूजन नहीं है, हैंड हाइजीन मेंटेन करनी है, जैसे डॉक्टर भी हैंड हाइजीन को मेंटेन कर रहा है जब नेक्स्ट पेशेंट देख रहा है, हैंड हाइजीन करना जरूरी है। अगर अगर आप ये कह रहे हो कि पूरी पीपीई किट पहन के चेंज करता है, हर बार N95 को चेंज करके दूसरा N95 पहन के नहीं करता, तो फिर उसमें क्यों चेंज करने की जरूरत है? N95 सर्जिकल मास्क वो आपका एक ही लगा रहता है, पूरे टाइम लगा रहता है, केवल आप हैंड हाइजीन को मेंटेन करते हैं एवरी टाइम। अब बस बस सुबीर ठीक है, और कोई क्वेश्चन? थैंक यू सर, थैंक यू सर, ओके थैंक यू। समीर गुप्ता, समीर कुमार, डॉक्टर समीर कुमार। सर मैं सर्जन हूँ, पुष्पांजलि में ऑपरेट करता हूँ। व्हाट इज द अटेंडेंट पॉलिसी सर? हमने ऑपरेट किया परफोरेशन का, रेड जोन से ग्रीन में आ गया, प्राइवेट कमरे में आ गया, अब 7 दिन मेरे पास रहेगा, आप अटेंडेंट्स का क्या करूं सर? रोज नया अटेंडेंट आता है। इसमें जो भी अटेंडेंट आता है, एक तो अटेंडेंट को फिक्स कर दीजिए कि एक ही अटेंडेंट रहेगा, वही अटेंडेंट आएगा, उसका स्क्रीनिंग करा दीजिए अटेंडेंट का, ठीक है? उनको बाहर हमें सर एक अटेंडेंट का कंसेंट ले लें और अटेंडेंट का भी कोविड जांच करा लें सर। देखिए ऐसे जरूरत नहीं है अटेंडेंट की कोविड जांच कराने की, लेकिन उनको डिस्टेंसिंग पर ही बैठा लिए सर। यही तो प्राइवेट रूम में वो जाके मरीज के बेड पे बैठता है। नहीं नहीं, बेड पे मत बैठने दीजिए भाई, देखो बता दीजिए, कोविड का समय और नॉन कोविड समय में अंतर है। अब कोविड के समय में सब चीजें बदल रही है, ये भी बदलेगा सर। बस मेरा यही था कि अटेंडेंट पॉलिसी क्या है, नंबर वन। एंड नंबर टू क्वेश्चन इज, आरोग्य सेतु ऐप का यूज अभी तक कहीं नहीं बताया सर। आरोग्य सेतु ऐप तो देखिए मैं बता दे रहा हूँ, सभी लोगों को डाउनलोड करने लेना चाहिए,
जिससे कि पता चल जाएगा कि मान लीजिए आप, जिससे कि पता चल जाएगा कि कोई भी कोविड पेशेंट आपके टच में तो नहीं आया है, अगर कोई भी कोविड पॉजिटिव पेशेंट आपके टच में आया हुआ तो उससे आपको जानकारी मिल जाएगी। आरोग्य सेतु ऐप जो आपने, अगर उसने भी डाउनलोड कर रखा है, वहीं पे देख लिया जाए ना। सुनिए, आपके पास कोई भी जो भी पेशेंट आता है उसको सबसे पहले कह दीजिए, अगर टेलीफोनिकली आप पहले ही वो अपॉइंटमेंट लेता, कह दीजिए आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड कर लो, पहले डाउनलोड करा दीजिए सबको, ठीक है, और आप भी डाउनलोड करके रखिए। थैंक यू समीर। डॉक्टर रोशन लाल। हाँ, मैं ये पूछ रहा था कि जो सीनियर डॉक्टर्स हैं अब 65, उनके लिए क्या है, वो कर सकते हैं प्रैक्टिस, नहीं कर सकते हैं? सर मैं तो अभी यही कहूंगा कि जो लोग एवर 65 हैं वो लोग अभी थोड़ा धैर्य रखें, थोड़ा ये कोविड का अभी निकल जाने हैं। नहीं तो धैर्य काहे से रखते हैं, ये वो लोग हैं जो सेवा भाव में लगे हुए हैं, उनको अपनी जिंदगी की चिंता नहीं है, अपना सेवा करना चाहते हैं, तो हम लोग रोक नहीं सकते आप लोगों को सेवा करने से, लेकिन रिस्क आप लोगों के लिए बहुत हाई है। हाँ, तो कोशिश ही करिए, कोशिश ही करिए। हाँ, रिस्क है, वो बहुत हाई है, तो आप धैर्य इस बात में रखें कि बहुत ज्यादा सेवा ना करें। नहीं नहीं, हम जाए, देखो हमने तो 40 साल प्रैक्टिस कर ली, कोई दिक्कत नहीं है। हमारा ये है कि धैर्य कब तक रखेंगे जिससे आराम से उतने महीनों तक सोएंगे। धैर्य इस बात पे रखिए कि सेवा ना करें, आप सेवा करना जब से चाहेंगे तब से कर सकते हैं, रिस्क आई है आपको, बस केवल उसको। अच्छा, बस रिस्क आई है। डॉक्टर सविता त्यागी। हाँ सर, मेरा क्वेश्चन ये है कि कई बार पेशेंट होता है जो हाई रिस्क जोन से नहीं है, कोई एसिम्प्टोमेटिक है, बहुत ज्यादा ब्लीडिंग हो रही होती है, वो किट खा के आ जाता है घर से ही, ठीक है सर, तो हमने उसकी इमरजेंसी में इवैक्यूएशन किया जाता है, किट खा लेते हैं ना, आजकल टैबलेट खा के आ जाते हैं, मेडिकल स्टोर से लेके आ जाते हैं, बहुत भीड़ कट रहा था इमरजेंसी में, तो हम उसकी इवैक्यूएशन कर देते हैं। और सर फिर वो उस पेशेंट का, आपने जैसे बोला कि हमें उसका किट वो कराना पड़ेगा, टेस्ट कराना पड़ेगा, सर मालूम वो नहीं करा पाता, और तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा ऐसे पेशेंट में, इमरजेंसी में मालूम ने उसको ले तो लिया और कर दिया उसका इवैक्यूएशन, उसकी जान बचा दी, और वो फिर नहीं करा पा रहा है, तो फिर ऐसे में सर क्या करना है? तो ऐसे पेशेंट्स को आप रेड जोन में रख के करें जी, पूरी तरह से, और पूरा अपना ओटी को जो है विसंक्रमित जरूर करा दें 2 बार 24 घंटे में, ठीक है, उनका स्क्रीनिंग तो कर ही लें, एटलीस्ट मिनिमम आप इतना तो कर ही लें, स्क्रीनिंग तो कर ही लें, अगर स्क्रीनिंग में आपको लग रहा है कि वो सिम्टम्स हैं उसको कुछ, तो तब तो जरूर जांच करा दें, जांच वो नहीं करा रहा है तो आप इन्फॉर्मेशन यहाँ दे दें जी, इन्फॉर्मेशन दे दें आप, तो उसको घर भेज सकते हैं, उसके बाद वो नहीं करा रहा तो भी नहीं, अब जबरदस्ती जोड़ पकड़ के रख रहे हैं। हाँ नहीं नहीं, ये आप एक नाम मोबाइल नंबर और एड्रेस वगैरह नोट कर लें जी, जाने दें उसको, जाने दें सर। हाँ जाने दीजिए जी। डॉक्टर सविता त्यागी, थैंक यू। डॉक्टर राजीव कृषक। डॉक्टर राजीव कृषक। हाँ सर, मैं डॉक्टर राजीव बोल रहा हूँ। हाँ बोलिए। मेरा सवाल यह है कि जैसे कोई फूड डिलीवरी है हमारे यहाँ आती है, डिलीवरी के उसके 7 दिन बाकी, हमने उसको बोला भाई एडवांस में कोविड टेस्ट करा के रखो, आपकी ईडीडी 7 दिन के बाद, वो स्ट्रेट फॉरवर्ड मना करता है, मैं तो टेस्ट नहीं करता, इस सिचुएशन में हम क्या करें? नहीं तो आप पहले ये डॉक्टर प्रदीप, ये जनरल तरीके का क्वेश्चन जिसमें कि पेशेंट टेस्ट कराने को मना कर रहा है, ये हम लोगों ने डील कर लिए मोर और लेस, अगर उसके साथ सारी सिम्टम्स हैं, कंपल्शन है, उसको आप भेज दीजिए डॉक्टर के पास, सीएमओ में इन्फॉर्मेशन भेज दीजिए, अगर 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 वो इमरजेंसी में, अगर इमरजेंसी में आ रहा है तो आपको करना है, अगर आपको लगता है कि पेशेंट में कोई सिम्टम्स नहीं है एंड यू आर श्योर अबाउट दैट पेशेंट, यू कैन डू दिस सर्जरी व्हाटएवर यू लाइक, बट द प्रिकॉशन इज टू बी टेकन कि उसको बिल्कुल अलग रेड जोन में लेके कोविड सस्पेक्ट मानते हुए करेंगे, मतलब ऐसा नहीं है कि आप उसको हेल्प नहीं करेंगे पेशेंट को, पेशेंट को हेल्प करिए लेकिन अपने को बचाते हुए, दैट इज ऑल विच इज सीएमओ मतलब आगरा एडमिनिस्ट्रेशन नीड्स टू से, आईएमए नीड्स टू से। तो इसमें केवल 2 चीजें है ना, एक तो आप उससे घबरा रहे हैं कि अगर वो टेस्ट नहीं कराता चांसेस ये है कि वो पॉजिटिव निकल आएगा, या आप नहीं घबरा रहे कि वो
टेस्ट नहीं कराता तो भी पॉजिटिव नहीं निकलेगा, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि टेस्ट नहीं कराता हूं तो भी कोई गड़बड़ नहीं होनी है तो आप उसको रेड जोन में लेते हुए कर दीजिए। आप उसका करना चाह रहे हैं तो आपको लगता है कि नहीं मुझे करना तभी है जब टेस्ट हो जाए, तो आप कंपल्शन उसको दे दीजिए कि नहीं साहब मैं तो बगैर टेस्ट कराए नहीं करूंगा, जो करते हैं बगैर टेस्ट कराए उनके पास जाओ। लीगली हम उसको रिफ्यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। पेशेंट को तो रिफ्यूज करना आपके हाथ में ही है, आईएमए की तरफ से भी आपके हाथ में है, कभी आपके पास ये चीज की रोक लगी नहीं है कि पेशेंट को आप रिफ्यूज ना कर सकें। देखिए इमरजेंसी पेशेंट को सुन लीजिए आप, इमरजेंसी पेशेंट को कोई भी डॉक्टर रिफ्यूज नहीं कर सकता, इमरजेंसी नहीं मतलब कोई एक्सीडेंटल एक्सीडेंटल इंजरी कोई आती है उसको कोई हॉस्पिटल रिफ्यूज नहीं कर सकता, ये सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है। ये तो उसको इस पे पूछ रहे हैं जिनमें डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप एस्टेब्लिश नहीं हुई है या डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप को एस्टेब्लिश हो चुकी है मगर क्योंकि वो मान नहीं रहा, रूल्स को मान नहीं रहा तो भी डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप खत्म मानी जाती है। हाँ बिल्कुल, थैंक यू डॉक्टर विवांशु जैन। फिर आ गए सर, क्या हो गया फिर दोबारा याद आ गई सर? एक क्वेश्चन था सर, क्वेश्चन ये अब है अब खत्म हो जाने तो भाई, तुम लोग हेमंत बंसल फिर से आ गए। हाँ नहीं सर बस ये तो मैं तो नॉर्मल पूछ रहा हूँ सर, ये जैसे ये कोर्स हम कर लेंगे ये मतलब ये हमारा हो गया है सर, हम फॉर्म भर के इसके बाद में सर ओपीडी स्टार्ट कर सकते हैं क्या? सब कुछ कर सकते हो, तुम्हें जो स्टार्ट करनी है, देश को तुम्हारी जरूरत है, जितना ज्यादा तुम काम करोगे उतना अच्छा काम रहेगा सर। आप अपना प्रोटेक्शन रखते हुए काम करें, कोई आपको काम करने के अपना फॉर्म भर दे। डॉक्टर जितेंद्र सुनिए एक मिनट, हॉस्पिटल है क्या? मैंने म्यूट कर दिया प्रदीप, इनका हॉस्पिटल है या वो है? हॉस्पिटल भी है। अच्छा हाँ, तो हॉस्पिटल वालों का इंस्पेक्शन होगा, कोई इंस्पेक्शन मत कराओ। डॉक्टर जितेंद्र नारायण टंडन, डॉक्टर टंडन सर आप पूछिए, डॉक्टर टंडन। हाँ मेरा आपसे नहीं है कि डॉक्टर साहब से है कि मैं एक कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन हूँ और आपके जो भी सुझाए हुए सुझाव हैं उनका मैं पूर्ण पालन करता हूँ या इन्फेक्शन प्रोटेक्शन प्रोटोकॉल का पूर्ण पालन करते हुए मुझे अपनी ओपीडी संचालित करने की अनुमति है या नहीं है? क्या आप मुझे अगर आपका एरिया हॉटस्पॉट जोन में नहीं है, नहीं है हॉटस्पॉट जोन में, आदमी को आने जाने की इजाजत नहीं है किसी को? नहीं मैं बता रहा हूँ सबके लिए बता रहा हूँ इन जनरल सर, मैं सभी के लिए बता रहा हूँ इन जनरल बता रहा हूँ, कोई भी डॉक्टर अपनी ओपीडी चला सकते हैं, वो इंस्ट्रक्शन तो सोशल डिस्टेंसिंग का 2 मीटर का वो करते हुए स्क्रीनिंग कराते हुए सबकी जो है अपना क्लिनिक रन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस हॉटस्पॉट जोन में नहीं होना चाहिए। लेकिन मेरा संज्ञान में जो है वो ये है कि मुख्य सचिव जी का एक पत्र जिसमें उन्होंने ओपीडी को संचालित करने के लिए मना किया था और हाल में ही माननीय मुख्यमंत्री जी की आईएमए के पदाधिकारियों के संग वीडियो कॉन्फ्रेंस हुई है, उसके बाद आधिकारिक रूप से हमको ओपीडी संचालित करने की अनुमति नहीं मिली है, क्या ये आपके संज्ञान में है? डॉक्टर संजय चौधरी जी बताएं। डॉक्टर टंडन पहले दिन से ये तय हो चुका, आगरा के अंदर आगरा का प्रशासन डॉक्टरों के साथ है, जो काम वो करना चाहते हैं वो करना अलाउड है, इसके लिए लोकल डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ ये हर जगह पे ये डिसीजन है कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास अनलिमिटेड पावर्स हैं, सीएमओ के पास अनलिमिटेड पावर्स हैं, प्रिंसिपल के पास अनलिमिटेड पावर्स हैं फॉर देयर ज्यूरिडिक्शंस। तो आगरा आईएमए के साथ उनका एक टाइप बिल्कुल 100% श्योरिटी के साथ हो चुका था कि हम लोग जो काम करना चाहें वो काम करने के लिए स्वतंत्र है, हम अपनी क्लिनिक अगर चलाना चाहते हैं तो चला सकते हैं, इसके लिए जो सपोर्ट एडमिनिस्ट्रेशन का मिलना था वो मिल रहा था लगातार। अब जो लोग चाहते नहीं है कि हमें क्लिनिक चलाऊं तो उनके लिए कोई कंपल्शन ना तो डॉक्टर मतलब आईएमए कर सकती है ना एडमिनिस्ट्रेशन कर सकता है, इसमें बारी बारी से मुख्य सचिव का प्रधानमंत्री का मुख्य सचिव का चीफ मिनिस्टर का सबका आने के बावजूद डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हरदम यही तय किया जाता रहा और करा जाता रहेगा। अब परेशानी आती है कि अब आज के बाद 17 मई के बाद क्या हो गया, 17 मई के बाद फिर से ये तय हो चुका है कि ओपीडी विल बी अलाउड इन रेड जोन आल्सो एक्सेप्ट दी कंटेनमेंट जोन,
कंटेनमेंट जोन को भी कम करने का तय कर दिया गया है, अगर वो जरूरत पड़ती है तो और कम करवाने की कोशिश की जाए। ये सिर्फ तय आपके और प्रशासन के बीच में आपकी आपसी आईएमए और खाली ये कह देना उन प्रतिष्ठित चिकित्सकों को कि वो काम नहीं करना चाहते, ऐसा सच नहीं है। तमाम ऐसे लोग हैं जिनको सिर्फ आईएमए ने और प्रशासन ने ये समझाया कि कानून का पालन करना हमारा प्रथम कर्तव्य है, और ये अधिकारी किसी आदेश की प्रतीक्षा में। अभी हमारे इतने सीनियर डॉक्टर मुकेश चंद्रा जी ने भी यही सवाल पूछा कि वो क्यों कार्य से विरक्त हैं, ये कारण नहीं कि वो कार्य नहीं करना चाहते, वो कल से कार्य करना शुरू करना चाहते हैं। आज से कर दें, कल से मत करें, आज से कर दें, चालू हो चुका काम। हम इसकी चर्चा आईएमए के फोरम पर आपसे कर सकते हैं। हाँ, तो आईएमए फोरम पे करेंगे हम लोग। एक प्रशिक्षण मिल रहा है, प्रशिक्षक हमको ये अनुमति दे रहे हैं कि हमारी ओपीडी पूर्ण सुरक्षा पालन कर सकते हैं, तो हम निश्चित रूप से ओपीडी को संचालित करेंगे। हमें या आपका इसकी स्पष्टता, हमको ये कहा है कि आप ओपीडी चलाइए, इसकी हम जिम्मेदारी लेते हैं। अन्यथा अगर कोई भी बार बार ये प्रश्न उठ रहा है कि उनके यहाँ से अगर कोई भी पेशेंट फॉलोअप में केस ट्रेसिंग में अगर पॉजिटिव आता है तो क्वारंटाइन होना पड़ेगा, उनके स्टाफ को क्वारंटाइन होना पड़ेगा। इन तमाम तकनीकी बाधाओं को दूर करे बगैर और सिर्फ ये कहने से और सुनने से ओपीडी को संचालित करने का आधिकारिक आदेश नहीं मिलता, स्पष्टता। ये एक बहुत बड़ा कारण है कि आगरे की तमाम स्वास्थ्य सेवाएं संचालित नहीं हो रही है बल्कि पंगु हो रही है। और वो शीर्षक और जो सुर्खियां आपको अखबार में देखने को मिलती है कि मरीज भटक रहे हैं, वो व्यवहारिक रूप से कई बार सच है। और ये कह देकर कि जो लोग काम नहीं करना चाहते वो काम से विरक्त होकर बैठ गए, उनको कलेक्शन और कार्य की कोई फिक्र नहीं है। लॉकडाउन 4 शुरू होने के बाद केंद्रीय सरकार ने अपनी एडवाइजरी जारी करी, माननीय मुख्यमंत्री जी ने तमाम बातों से सहमत होने के बावजूद भी ओपीडी संचालित होने के बाबत ये कहा कि अभी हम अनुमति नहीं दे सकते, शीघ्र गाइडलाइंस आएंगी। और उस गाइडलाइन का हम आज तक इंतजार कर रहे हैं, कोई ओपीडी संचालित होने की गाइडलाइंस अभी तक हमारे आपकी बात खत्म हो गई हो सर, तो सुनिए, ऐसा है कि एक ऑर्डर निकला था, हो सकती है यहाँ मैं कंसल्टेंट पीडियाट्रिशियन की तरह से सुरक्षा उपायों का सुरक्षा उपायों में ओपीडी की सुरक्षा के बारे में बात आप जो चाहे जो कर लीजिए, एडमिनिस्ट्रेशन के और लिए एडमिनिस्ट्रेशन को अलग से मीटिंग में बुलाऊंगा। ठीक है, नंबर 2 आप इस सेंटर में देखिए सर, आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये एक पीडियाट्रिशियन के पास बहुत एक आम दृश्य है कि 1.5 महीने के बच्चे, 2 महीने के बच्चे बुखार, खांसी, जुखाम कराते हुए या पसीना चलते हुए आते हैं। अगर हम थ्योरेटिकली देखें तो कोविड के जो लक्षण है अगर स्क्रीनिंग में वो सारे ही पॉजिटिव माने जाएंगे। सुनिए, थोड़ा मेरी बात को सुन लीजिए, परिवार में किसी भी वैस वो ये इतिहास नहीं देते कि बुखार या खांसी, तो क्या ऐसे केसेस में पीडियाट्रिशियन को कोविड पॉजिटिव कराना होगा, ये मैं पूछना चाहता हूँ। देखिए सर, ऐसा है अगर बच्चा बहुत छोटा है, जो बच्चा अपने पैर से कहीं जा नहीं सकता है और वो फैमिली मेंबर्स में किसी में भी कोई हिस्ट्री नहीं है, किसी भी ये मानकर कि चलिए कि वो कोविड पॉजिटिव नहीं है, उसको फीवर और वैसे जो सिम्टम है वो उसकी दूसरी बीमारी के कारण हो सकते हैं, लेकिन अगर फैमिली मेंबर्स में हिस्ट्री है तो फिर उसको कोविड पॉजिटिव हो सकता है। ठीक है सर, चलो अगला सवाल कर ले, आप लोग 5 बजाने पहुंच रहे हैं, 2-4 सवाल और रह गए, जल्दी खत्म कर लेते हैं। और जो आपने कहा ओपीडी खोलने ना खोलने वाला, ये आप लोग बैठ करके एक बार डीएम साहब से डिस्कस कर लीजिए, क्योंकि अंतिम जो अनुमति होती है वो प्रशासन के द्वारा होती है। चलो हम खत्म कर रहे हैं, हेमंत बंसल दोबारा से, डॉक्टर हेमंत बंसल। डॉक्टर संजय, आई एम डॉक्टर बंसल स्पीकिंग, डॉक्टर अजय बंसल जी सर, आई एम लिस्टनिंग ऑल दिस कॉन्फ्रेंस। नंबर फर्स्ट, व्हाई द कोविड इन प्राइवेट हैज बीन स्टॉप, नंबर फर्स्ट क्वेश्चन। नंबर सेकंड क्वेश्चन माई इज, इन मेनी सर्जिकल एक्यूट इमरजेंसीज इफ यू से अबाउट द स्क्रीनिंग, मोस्ट ऑफ द पेशेंट हैज गॉट द फीवर इन एक्यूट अपेंडिसाइटिस, फीवर इज अ कंडीशन। In acute obstruction, fever is a condition. Perianal abscess, fever is the condition. Acute cholecystitis, fever is the condition. So how you will do screening, number first. Number second, if we admit these patients in a red zone,
and we perform the surgery, then they become positive. So how many times a doctor and the compounder will go for the quarantine? Sir, I have said the patients who are not positive should be kept in the holding area, not in the red zone. Red zone में वो लोग रहेंगे जो positive आ गए हैं, वो dedicated. But sir, we do not know, because the surgery is to be done and it is acute emergency. COVID will come not less than 48 hours. नहीं इसमें इसमें सर एक सेकंड डॉक्टर प्रदीप एक सेकंड आप ऑपरेट कर दीजिए उसको उसके और उसके बाद आप उसका जांच भेज दीजिए डॉक्टर प्रदीप एक सेकंड जो सर आप कह रहे हैं वो तो आप लोग सर्जन्स की प्रोटोकॉल है व्हिच इज नीड टू बी डिफाइंड बाय यू अब रह जाता है प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शन के लिए क्या करना है तो बेस लाइन प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शन के लिए ये है कि हर पेशेंट को कोविड सस्पेक्ट मानते हुए आप इमरजेंसी में ऑपरेट करते हैं सारा प्रोटेक्शन ले लेते हैं कौन से प्रोटेक्शन के बाद आपको क्वारंटीन में नहीं जाना है ये रिकमेंडेशन उसकी मिनिस्ट्री ऑफ फैमिली वेलफेयर की आ चुकी है मतलब हेल्थ की आ चुकी है यूपी को एक्सेप्ट करनी है वो मैं कहेंगे तो मैं डाल दूंगा गाइडलाइंस आ चुकी है मगर उसको अभी यूपी गवर्नमेंट ने आज के लिए कहा था कि वो उसको दे देगी एसजीओ तो अगर आज नहीं आता है तो मैं आपको गाइडलाइंस मैं आज भेज दूंगा सबके पास पहुंच जाएगी उसके हिसाब से हाँ जब एक्यूट केस आते हैं और हम उनको रिफ्यूज नहीं कर सकते दे आर नॉट एग्रीएबल टू गो फॉर एसएन हॉस्पिटल एंड देन इट इज अ क्राइम नहीं सर तो आपको ये कोई कह ही नहीं रहा है प्रिवेंशन ऑफ इन्फेक्शन में ये किसी ने नहीं कहा कि मरीज का आप इलाज नहीं करेंगे मतलब आप एक बात को छोड़ दीजिए कि डॉक्टर अजय बंसल साहब 60 के ऊपर हैं और कह देते हैं कि मैं इलाज नहीं करना चाहता मुझको छोड़ दिया जाए तो वो बिल्कुल आपके लिए मान्य है मगर नॉर्मली कोई भी यंग एज सर्जन ये नहीं कह सकता कि मरीज को क्योंकि कोविड सस्पेक्ट है तो मैं ट्रीट नहीं करूंगा For all emergencies, he needs to treat. COVID का तो पता ही नहीं है सर COVID तो 48 hours to 72 hours में आएगा तो वो तो emergency allowed. Emergency आप जानते हैं acute emergency है तो COVID suspect माना जाएगा ना सर COVID suspect माना गया और COVID आप हर population को COVID suspect मानिए फिर तो हाँ मान ही रहे हैं सर इस वक्त तो आप बिल्कुल पड़ोस में बैठा हुआ जो डॉक्टर सामने बैठा हुआ है उसको suspect मानिए जी तो इसका मतलब उनको ऑपरेट करके क्या करें नहीं ऑपरेट करने के लिए बता रहा था वही बात मैं कह रहा था कि ऑपरेट कर सकते हैं लेकिन विद फुल प्रिकॉशंस अगर आपने फुल प्रिकॉशंस के साथ ऑपरेट किया है तो आपको क्वारंटाइन पे नहीं जाना है बस दैट्स आई वांटेड टू नो दो चीजें मैं बताना चाहूंगा सुन लीजिए सर आपको एक तो अपना ओटी अलग इसके लिए रखना होगा ऐसे पेशेंट्स के लिए ठीक है जो सस्पेक्टेड है या पॉजिटिव आ गए हैं पहले से तो जो सस्पेक्टेड पॉजिटिव आ गए हैं उनको करने के बाद आपको दो बार संक्रमण कराना होगा 24 घंटे के अंदर सस्पेक्टेड पेशेंट को आपने किया है कोई प्रोसीजर ओटी में तो उसको आपको दो बार 24 घंटे में संक्रमित कराना होगा या जहां भी ठीक है और आपको प्रोसीजर करने के बाद जो कुछ भी है जब उसकी आरटीपीसीआर भेजना होगा आरटीपीसीआर की जांच करवानी होगी नहीं मरीज की जांच करानी है ना डॉक्टर तो बार बार नहीं कराएगा जांच डॉक्टर और कंपाउंडर की कैसे बार बार कराएगा डॉक्टर कंपाउंडर की नहीं करानी सर डॉक्टर कंपाउंडर जब आपका पेशेंट पॉजिटिव आ जाएगा इफ पेशेंट कम पॉजिटिव पेशेंट पॉजिटिव आ जाएगा जब ना हाँ तभी कितनी बार इसमें भी सर भी 5 दिन बाद वो भी 5 दिन बाद पॉजिटिव आने का आपकी बात सही है सर बट कितनी बार रिपीट कराएंगे डॉक्टर और कंपाउंडर की जांच आप डॉक्टर अजय मैं एक मिनट बोल रहा हूँ आप सुन लीजिए पॉजिटिव आ जाता है पेशेंट तो डॉक्टर प्रदीप एक सेकंड रुक जाओ मैं बोल रहा हूँ फिर उसके बाद जैसा कहें डॉक्टर अजय बंसल साहब जैसे बिल्कुल प्लेन एंड सिंपल है पेशेंट आपने ऑपरेट किया ऑपरेट करने के बाद उसका कोविड पॉजिटिव आ जाता है ठीक है अब आपने अपने अपने आप को देखा अपने कंपाउंडर्स को देखा आपको लगता है कि आप पूरी पीपीई में थे जिसको कि हाई रिस्क से लो रिस्क बना रहा है तो अगर आप लो रिस्क में हैं तो टेस्ट इज नॉट रिक्वायर्ड अगर आपको ऐसा लगता है कोई भी हाई रिस्क में है तो टेस्ट इज रिक्वायर्ड इन्होंने क्या किया है कि अब क्लासिफाई कर दिया हाई रिस्क और लो रिस्क में
high risk के test is required, low risk test is not required. ठीक है सर? That's I wanted to know. हाँ, अच्छा, why the COVID has been stopped in private? हाँ, ये सवाल का जवाब आज रात के बाद दूंगा जब मैं डिस्कस कर लूंगा, पता नहीं क्यों करा गया है. बार बार बंद कर देते हैं, बार बार चालू कर देते हैं. इट हैम्पर्स द प्रैक्टिस, आई कैन अश्योर यू. मैं मानता हूँ सर, मैं मानता हूँ. थैंक यू सर. प्लीज. अच्छा, कुछ जगह की रिपोर्ट्स डाउटफुल थी इसलिए बंद किया गया है. विशाल कुमार गुप्ता, विशाल कुमार गुप्ता, डॉक्टर हेमंत गोयल. सर, मेरा क्वेश्चन कि जैसा मैं समझ पा रहा हूँ ओपीडी में, मैं एक ऑन्को सर्जन हूँ, कैंसर ही सर्जरी करता हूँ, कि ओपीडी में जो स्क्रीनिंग पे पैरामेडिकल या हमारा स्टाफ है उसको पीपी पहनने की जरूरत है, और अंदर हम लोगों को मास्क और ग्लव्स सफिशिएंट है. इज दैट व्हाट वी अंडरस्टैंड? पीपी का मतलब है पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, और ये पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट हर प्लेस का अलग अलग होगा. स्टाफ के लिए क्या स्क्रीनिंग, वो लिखा हुआ है, पूरा डिटेल डिफाइंड है, आपको केवल उसके हिसाब से ही करना है कि रिसेप्शन पे कितना पहनना है, रिसेप्शन के पीछे कितना पहनना है, स्क्रीनिंग स्टाफ को कितना पहनना है, आपको चैम्बर में कितना पहनना है, आप ऑर्थोपेडिक सर्जन हो तो कितना पहनना है, कैंसर सर्जन हो तो कितना पहनना है. दीज ऑल थिंग्स आर डिफाइंड, आपको अपने लेवल वाला चीजें निकाल के आप उसको एक्सेप्ट कर लीजिए और काम कर लीजिए. ठीक है सर, थैंक यू सर. डॉक्टर ममता सक्सेना. हेलो. क्या बोली? हाँ सर, मुझे ये पूछना था, जैसे कोई इमरजेंसी में सीजर हुआ और उसको हॉस्पिटल भेजा गया, 48 आवर्स के बाद वो पॉजिटिव हो गया, तो हॉस्पिटल डॉक्टर पे कैसे क्वारंटाइन किया जाएगा, या हॉस्पिटल फिर दोबारा कब खोल पाएंगे, उसके क्या प्रोटोकॉल्स हैं? अब हॉस्पिटल से लिए या डेली स्पेस के लिए? मैंने पहले बताया कि हॉस्पिटल में आपका जो ओटी, आपका जो एरिया है उसको 24 घंटे बंद किया जाएगा. हॉस्पिटल को 24 घंटे में दो बार उसको विसंक्रमित किया जाएगा 12-12 घंटे पर, उसके बाद दोबारा से हॉस्पिटल खोल सकते हैं, आपको अपनी जांच करानी होगी. अच्छा, जो स्टाफ रहा है उसकी भी जांच करानी होगी. हाँ, वो तो क्वारंटाइन, तो होम क्वारंटाइन कर सकते, पहले भी यही है नंबर, कोई दिक्कत नहीं है, हम क्वारंटाइन कर ले. थैंक यू डॉक्टर वंका. डॉक्टर विकास बंसल. सर नमस्कार. सर मेरा पूछने का ये है कि एक आजकल वो टर्शियरी अमोनियम कंपाउंड चल रहे हैं लेवल 5 के डिसइंफेक्शन के लिए, जो कि वायरसाइडल और ट्यूबरसाइडल और बैक्टीरियासाइडल माने जा रहे हैं, क्या सर वो अलाउड है सर, इसमें अदर देन हाइपोक्लोराइट? देखिए, हमने जो आपको उसमें बता दिया है गाइडलाइन में जो दिए आपको बता दिए हैं, बाकी का आप यूज उसके अलावा, उसके अलावा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं. हेलो. हां, क्या बोल रहे? बोल दो, बोल दो. हां डॉक्टर प्रदीप, क्या बोला? आप यूज कर सकते हैं D125, इफेक्टिव है, अच्छा है, बट वो आप इसको रेगुलर जो हमें 1.5-2 घंटे में जो सैनिटेशन कराना है वो आप कर नहीं पाएंगे, क्योंकि काफी महंगा आता है. तो हाइपोक्लोराइट ये वो ठीक भी है, परचेजेबल है, सस्ता है, आप आराम से खूब यूज कर सकते हैं. अच्छा. डॉक्टर संचित गुप्ता. हेलो सर नमस्कार, मैं एक ऑप्टोमिक सर्जन हूँ. मेरा सवाल सर स्क्रीनिंग एरिया से संबंधित है. जनरली जैसे हमारा डे केयर सेंटर है, ओपीडी है, तो एक रिसेप्शन डेस्क होता है, जो स्क्रीनिंग एरिया है अकॉर्डिंग टू व्हाट यू सेड इट्स सपोज टू बी आउटसाइड द प्रीमिसेस ऑफ द हॉस्पिटल, और अब जैसे सिंगल एंट्री एग्जिट है जस्ट एट द टाइम ऑफ एंट्री. No, so the patient, the triage area can be within the premises of the clinic at the reception desk. Yes. Is that okay? Yes. And if patient is found to be suspected and we send them back, so no, and we keep the distance of 2 meters as what you said. So there's no liability on us, right? ठीक बात है. अगर आप 2 meters का distance रख के maintain करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, अपना protection लेकर के. बिल्कुल सर, जो फर्स्ट थिंग इज टू मेंटेन द प्रोटोकॉल. हां, क्योंकि सर जनरली जो ओपीडी का कंसल्टेशन चैंबर होते हैं उनके बाहर रोड होता है, तो हम रोड पर तो नहीं कर सकते ना स्क्रीनिंग. अब अंदर घुस के बंदे का रिसेप्शन पे स्क्रीनिंग कर सकते हैं, रोड पर तो नहीं करना है.
हाँ जी ठीक है ठीक है डॉक्टर राजीव मंगल होल्डिंग एरिया आपको ट्राई तो आपको वहाँ कराना बनाना जो हॉस्पिटल है ओपीडी का बनाना है ये ऑप्थेल्मिक्स ओपीडी की बात कर रहे थे अब डॉक्टर राजीव मंगल हेलो सर हाँ आप पूछिए बोलिए मैम मंगल बोल रही हूँ अगर हम पेशेंट का कोविड 19 सैंपल आज देते हैं तो हमें कितने दिन के अंदर उसकी डिलीवरी कर देनी चाहिए मैम अगर रिपोर्ट आपकी विद इन 14 डेज की है नहीं डिलीवरी तो देखिए अपने टाइम पे ही होती है नहीं नहीं वो ये कह रही है तब तक के लिए मतलब वो टेस्ट जो है 14 दिन से पुराना टेस्ट वैलिड नहीं है हाँ वैलिड तब तक के लिए 14 दिन तक ही मान्य है अच्छा ठीक है डॉक्टर अश्विनी यादव सर नमस्कार मैं सर मैं चाइल्ड स्पेशलिस्ट और न्यूनेटोलॉजिस्ट हूँ एक अपनी NICU रन करता हूँ तो क्या NICU के प्रोटोकॉल्स भी नॉर्मल जनरल वार्ड या ICU के प्रोटोकॉल्स की तरह होंगे जैसे कि 2-2 मीटर पे क्या NICU के जो इंक्यूबेटर्स होते हैं रेडिएंट वार्मर्स होते हैं क्या हमको वो फॉलो करने पड़ेंगे क्या जी सर हाँ 2 मीटर की डिस्टेंसिंग कंपलसरी है NICU में भी सर है NICU के कोई डिफरेंट प्रोटोकॉल्स भी हैं सर NICU को हम रेड जोन में मानेंगे कि किस जोन में मानेंगे सर NICU को नहीं रेड जोन में तो देखिए उनको मानेंगे ना जिनको सस्पेक्टेड है उनको रेड जोन में रखेंगे हर एक पेशेंट को थोड़ा रेड जोन में रख देंगे NICU में सर जैसे बता देना रेड जोन में आपने सबको रख दिया तो जो सस्पेक्ट जो इन्फेक्टेड नहीं है वो भी इन्फेक्टेड हो जाएंगे नहीं नहीं सर NICU में जैसे 18 दिन या 20 दिन का कोई बच्चा अर्ली सेप्सिस में आता है उसको फीवर भी होता है उसको उसमें न्यूमोनिया भी होता है सर बच्चे में देखिए आपके पास देखिए सुनिए उनके आपको मैंने पहले भी बताया कि ज्यादा छोटा बच्चा है 10 दिन का बच्चा है उसका आप उसके पेरेंट्स का उसकी फैमिली का थोड़ा स्क्रीनिंग करा लीजिए कि उनकी कोई हिस्ट्री है क्या उन लोगों की क्या हिस्ट्री है ना मदर की क्या हिस्ट्री है अब दो लास्ट क्वेश्चन रहे हैं इसको खत्म कर लो भाई 5:05 हो गए डॉक्टर अश्विन यादव दिस इज अप टू यू टू डिसाइड डॉक्टर रॉबिन बंसल हेलो हेलो हाँ डॉक्टर रॉबिन बंसल पूछिए सर नमस्कार सर मेरा नाम डॉक्टर रॉबिन बंसल है मैं न्यूरो फिजिशियन हूँ सर मैं जानना चाहूँ आवाज सही नहीं आ रही है मास्क फेस शील्ड बाकी प्रिकॉशन यूज कर रहा हूँ उसके साथ में अगर मान लीजिए कोई मरीज आया और वो मैंने 2 मीटर की दूरी से देखा और देखने के आवाज नहीं आ रही ढंग से थोड़ी आवाज कट गई है रॉबिन दोबारा बोलना दोबारा कैन नॉट अनम्यूट योरसेल्फ अच्छा तब तक डॉक्टर अतुल डॉक्टर अतुल हमारे साथ हाँ तुम्हारे साथ ही है आवाज बोल नहीं नहीं आप बोलो ये दूसरे हैं डॉक्टर बोल रॉबिन बंसल खत्म कर लो अपना क्वेश्चन डॉक्टर अतुल कुमार गुप्ता चलो कुछ रह गए क्वेश्चन उनको आगे किया जाएगा थैंक यू डॉक्टर प्रदीप शर्मा फॉर गिविंग गुड फॉर्मेट भिजवा दें सर फॉर्म भर के हम भिजवा दें अभी तक मात्र 29 रेस्पॉन्स रिसीव हुए हैं सर हाँ तो अभी 86 तो तुम्हारे पार्टिसिपेंट अभी यहीं बैठे हुए हैं छोड़ के जाएंगे तो वो सब भेजेंगे हाँ जो लोग फॉर्मेट नहीं भर के भेजेंगे उनका नहीं माना जाएगा कितने 146 तुम्हारे पास वैसे हो चुके ना आज की डेट के सर 29 रेस्पॉन्स है हाँ तो अभी भेज रहे हैं फिर से भेज देते व्हाट्सएप पे भेज दूंगा तो आ जाएंगे ठीक ठीक सर थैंक यू थैंक यू थैंक यू सर थैंक यू